The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. بسم اللہ الرحمن الرحیم امید ہے سب ساتھی خیریت سے ہوں گے آج ہمارا 10th لیسن ہے اور ہمارا جو گرامر کا حصہ ہوگا وہ آج انشاءاللہ ختم ہو جائے گا اور امید ہے کہ کچھ تصور سا بن گیا ہوگا کیونکہ اس کلاس کا مقصد کوئی گرامر یاد کرانا نہیں تھا بلکہ یہ تھا کہ ہم جو جملے کی بنیادی جو ساخت ہے جو سٹرکچر ہے اس کا اس کو سمجھ جائیں اور پھر آئندہ جب ہم پڑھیں گے تو اس میں یہ ہماری مدد کرے کسی کو اگر بہت چیزیں سمجھ نہیں آئیں یا وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ جو ایکسرسائزز تھیں اس کو صحیح حل نہیں کر پایا اور 60-70% بھی اس کو سمجھ نہیں آیا تب بھی میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ اس میں گھبرانے کی بات نہیں ہے کیونکہ میں نے جو طریقہ اختیار کیا ہے پڑھنے اور عربی پڑھانے کا وہ یہ تھا کہ ہم صرف ایک تصور سا بنا کر کہ کانسیپٹ جو عربی جملے کا ہے وہ آپ پر واضح ہو اور اس کے بعد پھر ہم اس کو ڈائریکٹ میتھڈ کے طریقے پر پڑھیں گے شاید آپ لوگوں کو یاد ہو پہلی کلاس میں میں نے یہی عرض کیا تھا کہ میں نے دونوں طریقوں کو کمبائن کرنے کی کوشش کی ہے اور اس کوشش میں میں کتنا کامیاب ہوتا ہوں وہ تو ظاہر ہے کہ کورس کے ریزلٹس کے بعد ہی ہوگا کہ آپ لوگوں کتنا آیا ہے کتنا نہیں آیا تو یہ ڈیسائیڈ کیا گیا تھا کہ اس کلاس کے بعد قرآن مجید شروع ہوگا یعنی عربی کے 10 اسباق کے بعد تو امید ہے انشاءاللہ اسی طرح سے ہوگا لیکن اگلی کلاس میں کچھ مزید باتیں اسی عربی کے بارے میں ہی ہوں گی اور پھر اس کے بعد ہم قرآن کی طرف شفٹ کر جائیں گے اور دوسری بات یہ کہ عربی زبان کے سیکنڈ لیول میں ہم جا رہے ہیں تو اس کے لیے میری یہ خواہش ہے کہ آپ لوگ اس جو کورس کی میں ریکارڈنگ جو کرواؤں گا اس کو آپ دیکھتے رہیں اور اس کو چھوڑے نہیں جن لوگوں کو گرامر نہیں آئی ان کو بھی اس طریقے سے انشاءاللہ لینگویج آ جائے گی کیونکہ لینگویج سیکھنے کی صلاحیت 100% لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے دی ہے جو سن سکتے ہیں اور جو پڑھ سکتے ہیں لیکن گرامر کے لیے سب کو اللہ تعالیٰ نے صلاحیت نہیں دی ہوتی تو اس لیے یہ کوئی بری بات بھی نہیں ہے کیونکہ اس کو کچھ اور صلاحیت ملی ہوگی جو ان لوگوں کو نہیں ملی ہوگی جو گرامر سیکھ سکتے ہیں اس لیے یہ ایک سمجھ لیجیے کہ صرف میں نے ایک اوپننگ کے لیے عربی زبان کی طرف یہ راستہ اختیار کیا تھا اگر میرے بس میں ہوتا تو میں اس سے بھی کم لے جاتا اسباق کو گرامر کے لیکن بہرحال وہ ایسا ممکن نہیں تھا ابھی میں نے بہت اہم چیزیں چھوڑ دی ہیں لیکن وہ ساتھ ساتھ آپ کے ہم چلتے چلے جائیں گے تو آپ سیکھتے جائیں گے تو آگے چلتے ہیں پہلے ایکسرسائز حل کر لیتے ہیں اردو میں ترجمہ کرنے والا سیکشن تھا پہلے تو اذهب اور لا تذهب اذهب تم جاؤ یعنی ایک مرد کو کہا گیا ہے اور لا تذهب تو نہ جا ایک مرد کو کہا گیا ہے ٹھیک ہے جی امنعو تم رکو سب مذکر صیغہ ہے سب مردوں کو کہا گیا ہے لا تمنعو تم مت رکو سب مرد اس میں یعنی اسی کا افتحی تم کھولو ایک عورت کو کہا گیا ہے لا تفتحی تم نہ کھول ایک عورت کو کہا گیا ہے ابعثنا تم بھیجو لا تبعثنا تم مت بھیجو یہ بہت ساری عورتوں کو کہا گیا ہے اسمع تم دونوں سنو یہ دو مرد بھی ہو سکتے ہیں دو عورتیں بھی ہو سکتی ہیں لا تسمع تم مت سنو یہ دو مرد بھی ہو سکتے ہیں اضحکا تم ہنسو لا تزہکا تم مت ہنسو یہ اسی طرح سے لا تزہب السوق تم بازار مت جاؤ یہ
अमर नहीं का सीगा हुआ और ये उसका मफूल हुआ, इसलिए इस पे जबर है, तुम बाजार मत जाओ। ला तल अब बिलकुर्रा, तुम ना खेलो गेंद के साथ, कुर्रा गेंद बे साथ और ला तलब तुम ना खेलो। ला तकरब जिना, जिना के करीब ना जाओ, उसी तरह से ये मफूल भी है, ये नहीं है। इकरा अल किताब, तुम किताब पढ़ो, तो ये मफूल भी होने की वजह से है। अरबी में तर्जमा करें, तुम एक मर्द घर ना जाओ, ला तजहब इलल बैती, ठीक है जी, तुम एक मर्द ना जाओ, ये तर्जमा हो गया। घर ना जाओ अरबी में जहाबा यहाँ जाना होता है, उसके साथ ये प्रपोजिशन लगती है, तो इसकी वजह से जेर आई है, तो ला तजहब इलल बैती, घर ना जाओ। तुम सब औरतें कलम तोड़ो, एक सरना अल कलमा, मफूल बही हो गया, बाकी सिंपल जुमला है। तुम एक औरत पानी पी लो, इशरबी अलमा, मफूल बही हो गया अलमा पानी, और ये एक औरत के लिए अमर का। तुम दोनों मारो, इस रिबा, तुम दोनों मारो जो कि मुजक्कर मुअन्नस दोनों के लिए है। तो तुम सब मर्द गेंद से खेलो, इल अबू बिल्कुल राती, बे की वजह से जेर आ गई है, इसका मतलब है साथ। तो अरबी जुबान में जिस चीज के साथ खेला जाता है बे लगाते हैं, हम ने भी से लगाया हुआ है, ठीक है जी, तो ये इसी मानी को अदा करने के लिए। तुम सब और गुड़िया से खेलो, इल अबना बिल्लोबा, गुड़िया से खेलो, ये बे की वजह से जेर लगा हुआ है, और गुड़िया से खेलो इस मफहूम को अदा करने के लिए, और लोबा की इसकी वजह से जेर लगी हुई है बे की वजह से। अल्लाह का कलाम सुनो, इस्मा कलाम अल्लाह, क्योंकि इस पर कोई प्रपोजिशन नहीं लगी तो इसलिए जबर आ गया है, ये मफूल है। यहाँ आप देख रहे हैं कि मफूल बही पर असल में प्रपोजिशन लगती है, ये हर लैंग्वेज में ऐसा होता है कि बाज़ूकात हम मफूल को डायरेक्ट ले लेते हैं, पानी पिया चम्मच से खाया, और उसके साथ जो से है वो हम इस तरह से अदा करते हैं। पानी पियो तुम दोनों मर्द और औरतें, इशरबा अलमा, पानी पियो। बैल के करीब ना जाओ, ला तक, तुम सब औरतें, ला तक रबन, ला तक रबना असौरा, बैल के करीब ना जाओ, ये जबर आ गई है उसके मफूल बही होने की वजह से। तो ये हमारी एक्सरसाइज थी, अपनी चेक कर लीजिएगा। सबक नंबर 10, वाहिद तस्निया जमा, वाहिद का मतलब एक, तस्निया का मतलब दो, जमा का मतलब तीन और तीन से ज्यादा, ठीक है जी। यानी अरबी में जब किसी कानूनी किताब में किसी चीज की जमा लिखी हो तो वो कम से कम तीन होंगे और उससे ज्यादा भी। अच्छा जी, पहला नुकता यह है कि आपने ऊपर देखा कि फेल की सूरतों में ऐसे अफाल भी हैं जिनमें दो लोगों के लिए अलग फेल है, ये हम पढ़ चुके हैं, जैसे ज़ाराबा हमने पढ़ा था, उन दो मर्दों ने मारा, और ज़ाराबा था उन दो औरतों ने मारा, ठीक है। तो ये दो लोगों के लिए, दो लोगों के लिए अलग फेल है, मसलन का तब इन दोनों ने लिखा। इसी तरह अस्मा यानी नाउन्स में भी वाहिद दो यानी तस्निया और जमा होते हैं, तो वाहिद दो और जमा, दो के लिए अरबी में तस्निया का लफ्ज़ बोला जाता है। सानी का लफ्ज़ याद रखिएगा, सानी इसी से निकला हुआ है, याद रखने के लिए कि तस्निया का मतलब क्या है। सानी का मतलब होता है दूसरा, हम कहते हैं कि वो लासानी है, यानी उसका कोई उस जैसा कोई दूसरा नहीं। तो ज़ैल की मिसालों पर गौर करें, मुस्लिमुन वाहिद है और इसकी तस्निया मुस्लिमान, जैसे हमने ज़ारा बताने पढ़ा था या ज़ारा बाने, उसी तरह नून ये जो यहाँ वर्ब में था उसी तरह का नून अलिफ, अलिफ और नून यहाँ लग गया है, मुस्लिम से मुस्लिमान। तो जमा तस्निया बनाने के लिए आने का इजाफा होगा, नून पर जेर होगी और अलिफ जो है वो आवाज़ सिर्फ देगा, उसके ऊपर जबर नहीं होगी, लेकिन हम जब ऐसा लिखा है तो मैंने आने कर दिया। और जमा के लिए ऊना लगा देते हैं, ये ऊना मुस्लिम ऊना, ठीक है, जैसे शायर ऊना, जैसे काफिर ऊना, आबिद ऊना। तो मुस्लिम से मुस्लिमानी, मुस्लिम ऊना,
शायरुन से शायरानी शायरुना, काफिर से काफिरानी काफिरुना, आबिदुन से आबिदानी आबिदुना। ठीक है, तो क्या हमने क्या किया है, हमने एक आनी बढ़ा दिया है दो के लिए, और तीन या तीन से ज्यादा के लिए हमने ऊना बढ़ा दिया है। ठीक है जी, ऊना इसके नून पे जबर है, इसके नून पे जेर है। आनी दो वाले में जेर है और जमा वाले में जबर है। तो दोबारा देख लीजिए, मुस्लिम के आगे हमने आनी लगा दिया तो ये दो के मानी देगा, ऊना लगा दिया तो ये बहुत सारे के मानी देगा, जमा के मानी देगा। तो मुस्लिमुन से मुस्लिमानी मुस्लिमुना, शायरुन से शायरानी शायरुना, काफिरुन से काफिरानी काफिरुना। ठीक है, इस असूल पर चलेगा। तो ऊपर दी गई मिसालें पेश वाली हालत की हैं, यानी हमने पढ़ा था कि जबर जब लगता है कुछ जगहों पर जेर लगता है, जैसे मफूल बही है, तो मफूल बही पे जबर लगेगा और फी के बाद या जितने प्रपोजिशन है बे के बाद जेर आनी है। इसी तरह जब हमने मुरक्कब इजाफी बनाया था किताब व मुस्लिमिन, तो इस पर भी जेर आनी है। ये जेर और जबर वाली हालत यहाँ बयान नहीं हुई, ये जो पिछली स्लाइड थी। तो इस तरह से ये आपको जहन में रखना है कि ये उस जगह पे आएगी जहाँ पे मुब्तदा आएगा या सब्जेक्ट का फाइल आएगा, वर्ब का सब्जेक्ट आएगा, फाइल आएगा। तो जैसे हमने कहना है कि ज़ाराबा मुस्लिमुन, ठीक है जी, और तब ये वाली शक्लें आएंगी, या जब वो मुब्तदा बनेगा कि अल मुस्लिमानी, दो मुसलमान, सालेहानी, नेक हैं। ये हम पढ़ चुके हैं कि खबर मुब्तदा के मुताबिक होगी मुजक्कर और मोनस में, तस्निया और जमा में, लेकिन सिर्फ नकरा और मारफा में फर्क होगी। मुब्तदा मारफा होगा और खबर नकरा होगी। ठीक है जी, तो ये यानी सब्जेक्ट वाली हालत अभी हमने दो पढ़ी हैं, तो सब्जेक्ट वाली हालत में ये शक्लें आएंगी। ठीक है, जो हमने पिछली स्लाइड में पढ़ी है, मुस्लिमुन मुस्लिमानी मुस्लिमुना, ये लाइन गलत हो गई। ये यूं, तो ये जो है ये पेश वाली हालत है जो हमने अभी देखी। जब जबर लगानी है तो ये हम पहले पढ़ चुके हैं, मुस्लिमुन से मुस्लिमान हो जाएगा, ये तो आप लोगों को मालूम है। लेकिन मुस्लिमानी जो है ये मुस्लिम मैनी बन जाएगा, मैनी नेम पर जबर रहेगी, ये जो जबर है ये कायम रहेगी, ये असल में तस्निया की निशानी है। और अलिफ जो था मुस्लिमानी में वो ये में चेंज हो गया, और नून पर जेर वैसे ही रहेगा, मुस्लिम मैनी। ठीक है, सिर्फ दो जगह चेंज, एक जगह चेंज हुई है, अलिफ की जगह ये में आ गया है। तो ये जो है वो मुस्लिमैन में, मुस्लिमैना में, मैनी में जो ये है वो अलामत हो गया है जबर की और जेर की। ठीक है, तो मुस्लिमैनी ये जेर की सूरत में भी यही बनेगा, यानी ये दोनों शक्लें दोनों जगह पे एक जैसी। तो मुस्लिमन की जगह पे जब हमने तस्निया लिखना है तो मुस्लिमैना हो जाएगा, मुस्लिमैनी, और जब हमने जमा बनानी है तो वो मुस्लिमीना हो जाएगा। ये जो पेश थी मुस्लिमूना की ये जेर में बदल जाएगी। ठीक है जी, और वाव जो है वो ये में बदल जाएगी, यानी शक्ल इसके मुताबिक हो जाएगी तस्निया के, लेकिन पहचान के लिए मीम पर जेर आ गई है, इसके मीम पर जबर है जो तस्निया की निशानी थी, और ये जो है ये अब जमा की निशानी होगी। बाकी जो नून का जबर था वो वैसे के वैसे ही रहेगा जो यहाँ। दो निशानियां हैं अब हमारे पास, तस्निया को और जमा को पहचानने के लिए। तस्निया में जो आखिरी लफ्ज था मुस्लिम का, उसके ऊपर जबर रहेगी दोनों शक्लों में, यानी पेश वाली शक्ल में भी और इन जेर और जबर वाली शक्ल में भी, तो वहां जबर रहेगी और नून के ऊपर जेर रहेगी। ये जो फर्क है इसको लाजमन याद रखना चाहिए, क्योंकि जो ये जो जबर है मुस्लिमीन के, मुस्लिमीना के मीम पर, ये असल पहचान है,
नून कभी कभी लिखा नहीं जाता, बोला नहीं जाता, तो जब लिखा और बोला नहीं जाएगा तो नून फिर पहचान नहीं रहती। वैसे भी ये आखिर पे आता है तो रुकते हैं जब, तो मीम पर जबर और मीम पर जेर, ये असल में निशानी है तस्निया और जमा की। तो जब हमने कहा कि जाराबा साजिदुन, जाराबा साजिदुन, माफी चाहता हूँ अपना नाम इस्तेमाल करूँ, जाराबा खालिदुन मुस्लिमैन, मुस्लिमैनी, ठीक है जी, खालिद ने दो मुसलमानों को मारा, ठीक है जी। तो अब ये मफूल आ गया है, अब मुस्लिमैना लिखा हुआ होना, मुस्लिमैनी लिखा हुआ ना, ये इस बात की निशानी है कि ये मफूल है और दो लोग हैं। इसी तरह ये जो है, अगर इसकी जगह पे ज़ाराबा खालिदुन अल-मुस्लिमीना, अल-मुस्लिमीना, तो अब ये मीना जो है, मीम पर ज़ेर जो है, ये हमें बता रहा है कि ये जमा है, और ये जो ज़बर है ये बता रहा है कि ये दो के लिए, तस्निया के लिए, ठीक है जी। तो ये बस से इतना फ़र्क है, ये शक्लें बिल्कुल एक जैसी हैं जो ज़ेर और ज़बर वाली हैं इन जहाँ पर, लेकिन यहाँ पर शक्ल मुख्तलिफ है जो वाहिद में है, जमा में एक जैसी है, ठीक हो गया जी। अब अलिफ लाम लगने से क्या होगा, अल मुस्लिमु, अल मुस्लिमा, अल मुस्लिमी, यानी वो यहाँ पे जो अलिफ था वो पहले हम पढ़ चुके हैं, ये जो मुसलिमन का अलिफ है ये अलिफ लाम लगने से ख़त्म हो गया है, क्योंकि वो तनवीन की वजह से, मन होने की वजह से लगा हुआ था कि ये नकरा है, तो इसको हम अलिफ लगा देते हैं पहचान के लिए। तो अब चूंकि अलिफ लाम लग गया है तो खाली ज़बर लगेगी, और यहाँ पर भी ऐसा ही है, अल मुस्लिमानी, अल मुस्लिमैनी, अल मुस्लिमैनी, इसमें कोई फ़र्क नहीं है, दोनों एक जैसे हैं, और अल मुस्लिमूना, अल मुस्लिमीना, अल मुस्लिमीना, ये दोनों एक जैसे हैं। अब ये अलिफ लाम लगने से आगे पीछे कोई तब्दीली नहीं है इन दोनों चारों शक्लों में, अलबत्ता यहाँ पर बस एक तब्दीली आई थी, ये भी वैसे ही रहा है, सिर्फ एक ज़ेर और ज़बर का फ़र्क पड़ गया। मुअन्नस की जो जमा तस्निया है वो भी देख लीजिए, सिर्फ जमा में फ़र्क है, बाकी तस्निया मिलता जुलता ही है। मुस्लिमतुन, उसमें मुस्लिमुन था तो मुस्लिमुन से हमने बना लिया था, अब ये मुस्लिमतुन है तो मुस्लिमताने, उसी ते के ऊपर ज़बर लगा के ताने कर दिया हमने, ठीक है। तो हकीकत में क्या किया हमने, वही आने ही लगाया है, लेकिन वो मीम के बाद लगा हुआ था, ये ते के बाद लगा हुआ है, तो ये समझ लीजिए कि मुस्लिमतुन का जो आखिरी ते है उसके बाद हमने मुस्लिमताने कर दिया। इसी तरह मुस्लिमतैनी वैसे ही है, और ज़ेर की सूरत भी वैसे ही, जमा में सिर्फ ये हुआ है कि मुस्लिमात कर दिया है, मुस्लिमातुन, यानी पुराना मुजक्कर वाला मुस्लिम लेकर, मुस्लिम लेकर उसके आगे आतुन लगा दिया है, आतुन, ठीक है जी, मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन, ये ज़ेर वाला हो जाएगा और ये ज़बर वाला हो जाएगा, दोनों एक जैसे होंगे, यानी इस पर ज़बर नहीं आएगी, इन पे ज़ेर ही आएगी दोनों सूरतों में, मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन। अलिफ लाम के साथ कोई ख़ास तब्दीली नहीं है, सिर्फ दो दो हरकतें एक एक रह जाएंगी, अल मुस्लिमा, मुस्लिमातुन से अल मुस्लिमातु, मुस्लिमातन से अल मुस्लिमाता, और मुस्लिमातिन से अल मुस्लिमाती, और ये तो ऐसे ही रहेगा, कोई फ़र्क नहीं है, अल मुस्लिमातानी, अल मुस्लिमातैनी, अल मुस्लिमातैनी, और यहाँ पर वही जो तनवीन है वो एक एक रह जाएगी, अल मुस्लिमातु, अल मुस्लिमाती, अल मुस्लिमाती, ठीक है जी। तो अब फ़र्क कितना है, सिर्फ इसमें फ़र्क है, वहाँ ऊना लग गया था, ऐसा नहीं किया गया कि मुस्लिमतूनी कर दिया जाए, मुस्लिमतूनी, तूना, तो उसकी बजाय कर दिया गया है मुस्लिमातुन, यहाँ पे आतुन का इजाफा है और ये वैसा ही इजाफा है, लेकिन फ़र्क ते का है कि गोल ते के बाद है, जबकि इसमें आतुन कर दिया गया है, और इसमें ज़ेर और ज़बर में, ज़ेर और ज़बर में दोनों सूरतों में ज़ेर ही आनी है दो, और अलिफ लाम की शक्ल में दोनों सूरतों में एक ज़ेर आनी, ठीक है, ज़बर वाली सूरत में भी और ज़ेर वाली। तो अब पेश की सूरत में मुस्लिमतुन, मुस्लिमतानी, मुस्लिमातुन, ज़ेर ज़बर की सूरत में मुस्लिमतन, मुस्लिमतैनी, मुस्लिमातिन, और ज़ेर की सूरत में सिर्फ वाहिद में तब्दीली है मुस्लिमतिन,
यहां पर वैसा ही रहेगा और यहां पर भी मुस्लिम आता ही नहीं, मुस्लिम आते। जब तस्निया और जमा मुजाफ बनते हैं, यानी जब मुरक्कब इजाफी में, जैसे हमने कहा था किताब व मुस्लिम, तो आपको याद होगा कि ये मुजाफ था, जो पहली चीज है, जो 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 चीज होती है वो मुजाफ होता है और जो मालिक होता है वो मुजाफिलय होता है। ये हम सिर्फ दोहरा रहा हूँ, पढ़ चुके हैं। तो उनकी उनकी आखिरी नून गिरा देते हैं, मुसलमान की जो नून है ये गिरा देते हैं तस्निया की। जब तस्निया और जमा मुजाफ बनते हैं तो उनके आखिरी नून गिरा दिए जाते हैं। तो मसलन मुस्लिमा अल हिंदी, तो ये मुसलमाने का नून गिरा दिया गया है, तो मुस्लिमा अल हिंदी, हिंदुस्तान के दो मुसलमान। तो अब ये मुस्लिमा अल हिंदी जो बना है, तो इसलिए कि नून गिरा दिया हमने, तो मुस्लिमा ने अल हिंद, गलत अरबी होगी, ये नून गिराना पड़ेगा, तो सही अरबी होगी मुस्लिमा अल हिंद, मुस्लिमा अल हिंद, हिंदुस्तान के दो मुसलमान। ठीक है जी, इसी तरह जमा के साथ होगा मुस्लिमून अल हिंद, मुस्लिमूना जो है अल हिंद, ये गलत अरबी होगी, और मुस्लिमू अल हिंद ये सही अरबी होगी, यानी हिंदुस्तान के दो मुसलमान। लेकिन जब वो मुजाफिले बनते हैं तो उनका नून नहीं गिरता, यानी किताब मुस्लिमीना। जब वो मुजाफिले बने, जो मालिक बने हैं मुसलमानों की किताब, तो फिर वैसी ही कामन शक्ल रहेगी। सिर्फ जब वो मलकियत में आएंगे, यानी जब वो चीज़ की पहले की जगह पे आएंगे मुरक्कब इज़ाफ़ी में, तो पहली पोजीशन में आएंगे तो उनका नून गिरेगा, बाद वाली पोजीशन में आएंगे तो उनका नून नहीं गिरेगा। तो किताबुल मुस्लिमीना ये जमा के लिए होगा, किताबुल मुस्लिमैन दो मुसलमानों की किताब, बहुत सारे मुसलमानों की किताब। तो ज़ैल के चार्ट में ज़ेर ज़बर और पेश के साथ मुज़ाफ़ की मिसालें नोट कर लें। मुस्लिमा अलियाबान पेश की सूरत में, यापान के दो जापान के दो मुसलमान, मुस्लिमय अलियाबान ये पीछे किसी वजह से ज़बर आया है मैंने वो, तो जापान के दो मुसलमान जिन पर कोई ज़बर की वजह लग गई है, मुस्लिमय अलियाबान जापान के दो मुसलमान, ये पीछे मसलन मिन लगा दिया हमने, तो ज़रबतु लगा दिया यहाँ पर, मैंने मारा दो जापान के मुसलमान, मैं मारने की बात ही करता जा रहा हूं, अल्लाह मुझे माफ करे। तो बहरल मिनल मुस्लिम अल जापान, जापान के दो मुसलमानों से, ठीक है। तो मिन की वजह से जेर आई तो ये शक्ल हो गई, और जरबतु की वजह से जबर आई तो ये शक्ल हो गई। ऐसा ही जमा में है, समझ लीजिए कि नाहनु मुस्लिमा अल जापान, हम जापान के मुसलमान हैं, तो नाहनु मुस्लिमू अल जापान, हम सारे के सारे जापान के मुसलमान हैं। और यहाँ पर होगा सल्लमतु, मैंने सलाम कहा, सल्लमतु मैंने सलाम कहा मुस्लिमी अल जापान, ये तो गड़बड़ हो गई है, लकीतु मैं मिला मुस्लिम अल जापान दो मुसलमानों से, जापान के दो मुसलमानों से मैं मिला। सल्लमतु के लिए आगे प्रपोजिशन आएगी, जैसे सलामुन अलैकुम में आती है, इसलिए वो मैंने लिख तो लिया, लेकिन उसका होगा सल्लमतु अला मुस्लिमे अल जापान, ठीक है। मैंने सलाम कहा अल जापान, दो जापान के दो मुसलमानों को, तो वो सल्लमतु के बाद अला आना चाहिए। तो लकीतु मुस्लिमी अल जापान, मैं जापान के मुसलमानों से मिला, और यहाँ हो जाएगा मिन मुस्लिमी या सल्लमतु अला मुस्लिमी अल जापान, मैंने जापान के बहुत सारे मुसलमानों को सलाम कहा। तो ये अब यानी पेश की सूरत में क्या शक्लें होंगी दोनों की इजाफत में, और ज़ेर की सूरत में क्या शक्लें होंगी इजाफत की सूरत में, और ज़बर की सूरत में क्या होंगी वो भी आपने देख लिया। ज़हबा, अब जुमले देखें, कुछ जुमले बनाए गए हैं, ज़हबा मुस्लिमा अल जापान, ये फाइल बन रहा है, इसलिए तस्निया की पेश वाली शक्ल आई है,
गए मुस्लिमा अल्याबान, दो मुसलमान। अब यहाँ आप सोच रहे होंगे कि जहाबा क्यों नहीं आया, यानी होना चाहिए कि जहाबा मुस्लिमा अल्याबान। तो जहाबा मुस्लिमा अल्याबान तो होना चाहिए था ये, लेकिन वाहिद का आया हुआ है। इसी तरह आगे भी देख ली ताकि इकट्ठी बात समझ लें। जहाबा मुस्लिमु अल्याबान, गए जापान के मुसलमान, गए जापान के दो मुसलमान, गए जापान के बहुत सारे मुसलमान। अच्छा, अब ये हुआ क्या है? अरबी जुबान में बिल अमूम जब वर्ब शुरू में आता है तो सिर्फ दो चीजों का ख्याल रखते हैं। एक ये कि मुजक्कर मोनस का, यानी ये नहीं आप कर सकते कि फाइल अगर मोनस हो तो शुरू में वर्ब मुजक्कर आ जाए, लेकिन तस्निया, जमा और वाहिद इन शक्लों में जहाबा ही बिलमुम आ जाएगा, सवाई इसके कि कलाम पीछे से चला रहा हो तो कोई जरूरत पैदा हो जाए, वरना पहले वाहिद ही आएगा। इसी तरह जहाबत ही आएगा, जहाबत, जब तक के आगे कोई बजाना हो, वरना दो औरतों के लिए, दो तीन या तीन से ज्यादा औरतों के लिए और एक औरत के लिए जहाबत ही आएगा। ठीक है, और आगे चलकर और भी चीजें आ जाएंगी जब ये वर्ब जब हम पढ़ेंगे। तो लकी तो मुस्लिम है अलियाबान, मैं मिला जापान के दो मुसलमानों से। ठीक है जी, तो तस्निया जेर की हालत में और मुजाफ की, यानी असल में जबर है और ये जबर की हालत है और मुजाफला है। ठीक है, मुजाफ बना है। अखज तो मैंने पकड़ा, हाजल कलम, हाजा के ऊपर भी जबर है तो कलम पे ऊपर भी जबर आएगी। मिन मुस्लिम अल याबान, मैंने जापान के दो मुसलमानों से ये कलम लिया, अखज़्तु मैंने लिया ये कलम, और मुस्लिम जो है वो मिन की वजह से जेर वाली हालत में है। लकी तो मुस्लिमी अल याबान, मैं मिला जापान के दो मुसलमानों, बहुत सारे मुसलमानों से, क्योंकि ये मी जेर लगा हुआ है, यहाँ पर जबर था तो इसलिए ये तस्निया था। ठीक है जी, तो मैं जापान के बहुत सारे मुसलमानों से मिला। अखस्तु, अब यहाँ पे तस्निया था, यहाँ जमा आ गया है सिर्फ मीम के जेर पे की वजह से। अखस्तु हाजल कलमा, मैंने लिया ये कलम, मिन मुस्लिमी अल याबान, जापान के मुसलमानों से। तो हमारे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो 10 लेसन थे वो मुकम्मल हुए, और मेरा ख्याल है मैंने इसकी एक्सरसाइज नहीं दी। चलिए, तो मैं इंशाल्लाह वो अगली क्लास में देख लेंगे, किताब में होगी तो किताब में से आप देख लीजिएगा और एक्सरसाइज कर लीजिएगा, स्लाइड में मुझे डालना याद नहीं रहा। तो ये अब हमने मोटे मोटे जो 10 असूल हैं वो सीख लिए हैं, तो इंशाल्लाह मेरा ख्याल है कि हमारी बुनियाद बन गई है। जिन्होंने सिर्फ तवज्जो से सुन लिए हैं वो भी आगे चलते रहेंगे, और जिन्होंने इसकी सारी एक्सरसाइज की हैं, उसकी करेक्शंस की हैं और उसकी बात उनको समझ में आ गई है, तो वो तो यकीनन आगे अच्छे तरीके से चलते रहेंगे। तो मैं अब आगे जो होगा, मसलन जो सेकंड लेवल में हम जाएंगे अगली क्लास के बाद, तो वो इस फोरम पर हम नहीं पढ़ेंगे, इस फोरम पे कुरान शुरू हो जाएगा, और वो अलग से, जैसे मैं कहता चला आ रहा हूँ कि मैं उसकी रिकॉर्डिंग्स करवा दूंगा क्लास की, और हर हफ्ते 1 या 2 पेजेस किसी कहानी के मैं आप लोगों को पढ़ाया करूँगा, उसको आप सुनते रहिए। तो 3 कहानियाँ मैं बिल्कुल एनालिसिस करके, एक एक लफ्ज़ का, कि इस पर क्या जबर आई है, इस पर क्या है, इस पर क्या है, और इस तरह हर चीज़ वाजे करते हुए कि इसकी वजह क्या है, तो वो आपकी ग्रामर जरा पुख्ता हो जाएगी। और लेकिन उसमें भी आपने परेशान नहीं होना, अगले जो 3 कहानियाँ होंगी उसमें सिर्फ कॉन्सेप्ट्स को, बगैर इसके कि हम खुद करें, वहाँ लिखे हुए को एनालिसिस करते चले जाएंगे। क्लास के दूसरे हिस्से की तरफ बढ़ते हैं, जो
लिसानी तज्जिया है। क्योंकि कुरान मजीद जब आप पढ़ रहे होंगे तो लिसानी तज्जिये का सेक्शन ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे आपका काम यही होगा कि आपके जो उस्ताद होंगे वो आपको बताएंगे कि ये जो अल्फाज हैं इनका क्या मतलब है, और उस्ताद ने यानी गामदी साहब ने अलबयान में, चूँकि हम ये कोर्स अलबयान के इस्तकबाल को समझने के लिए पढ़ रहे हैं, इसका आपको टाइटल भी यही रखा गया है कि उसकी हम एनालिटिकल स्टडी कर रहे हैं अलबयान की, तो अरबी मैंने इसलिए पढ़ाई है शुरू में ताकि उसकी कुछ बेस बन जाए आपको। तो वो आपको बताएंगे कि ये लैंग्वेज के किस असूल की वजह से ये मतलब लिया जा रहा है। तो मैं उसकी फिर जरूरत नहीं रही लिसानी तजिया, चूंकि रोजाना हो रहा होगा तो ये सेक्शन जो है ये आज इसकी आखिरी क्लास होगी। तो फाइल के बदलने से मानी में तब्दीली, फाइल सब्जेक्ट जो है किसी भी वर्ब का, उसके बदलने से अरबी जुबान में बहुत सारे अफाल ऐसे हैं कि वो अपने मानी तब्दील कर लेते हैं फाइल के बदलने से, हम भी करते हैं। मसलन ये हो सकता है कि यानी उर्दू में और अंग्रेजी में भी ये मफहूम होता है कि मसलन कीड़े ने खा लिया, मैंने खा लिया, दोनों का फर्क है, पैसा खा गए और रोटी खा गए, तो इससे फर्क पड़ता है मानी में। पैसा खाने का मतलब यानी सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बदलने से मानी बदल गए, तो इस तरह से होता है कि बादशाह खा गया सारे मुल्क को, इसके मानी और हैं, मैं खा गया सारे मुल्क को, इसके मानी और है, तो वो, लेकिन यहाँ पे जरा थोड़ा सा और। तो ताबा का मतलब होता है तौबा करना, ठीक है, या आपकी तरफ तवज्जो करना या आपकी तरफ रुख करना वगैरह वगैरह, ठीक है। फमन ताबा मिन बाद जुल्म ही, जिसने गुनाह के जुल्म जैसे गुनाह के बाद तौबा कर ली, वह असलहा और अपनी इसलाह कर ली, तो अल्लाह ताला उसके तौबा कबूल करने वाला है। तो ये ताबा से ये तूबू मुजारे फेल है, ये माजी है, ये मुजारे है। तो अब जिसने तौबा की जुल्म के बाद और इसलाह कर ली तो अल्लाह उसको तौबा करता है, अल्लाह उस पर तौबा करता है यानी उसकी तौबा कबूल करता है और मेहरबानी फरमाता है। तो अब क्या हुआ, अल्लाह ताला का जैसे ही फाइल बने यतूबू के, तो तौबा कबूल करने के मानी आ गए, ठीक है। और हम लोग जब उसके फाइल बने तो तौबा करने का मफहूम आ गया। तो ये फर्क पड़ जाता है अरबी जुबान में, इसकी बड़ी अहमियत है। अगर आपको मुजारे और उसका ना हो तो मैंने ये माजी का भी एक मिसाल दे दी है। वो ये ख्याल करते हैं कि फितना ना हो, फाहमू वसमु सुम्मा ताबल्लाह अलैहि, तो अल्लाह ताला उनके तौबा कबूल की यानी उनके ऊपर मेहरबानी फरमाई। इसी तरह सल्ला है, सल्ला का मतलब होता है नमाज पढ़ना, और सब्जेक्ट बदलने से इसका मतलब रहमत करना, और सब्जेक्ट बदलने से रहमत की दुआ करना, ये मानी होते हैं, ठीक है। अब देखिए अलाई तल्लाजी यन्हा अब्दन इज़ा सल्ला, क्या ख्याल है वो आदमी जो रोकता है एक बंदे को जब वो नमाज पढ़ता है, यानी एक आदमी नमाज पढ़ रहा है और दूसरा उसको रोक रहा है, तो उसके बारे में तुम्हारी क्या ख्याल है कि वो अच्छा काम कर रहा है, ये सवाल पूछा गया सूरह अलक में। और अब देखिए इन अल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी, अल्लाह ताला फरिश्ते नबी सल्लम पर सलात भेज रहे हैं, ठीक है। अब तसव्वुर कीजिए कि अल्लाह ताला दुरूद भेज रहे हैं, इसका हमारे यहाँ तर्जमा कर दिया जाता है दुरूद भेजना, ठीक है, तो अल्लाह ताला भी दुरूद भेज रहे हैं, फरिश्ते भी दुरूद भेज रहे हैं, मतलब क्या हुआ, अल्लाह ताला भी बैठ के कह रहे हैं अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन वाला, ऐसा नहीं है। अल्लाह की जात जैसे ही इसका फाइल बनती है तो इसके मानी तब्दील हो जाते हैं कि अल्लाह ताला रहमत नाजिल कर रहे हैं अपने नबी पर, और जैसे ही फरिश्ते इसका सब्जेक्ट बने तो इसके मानी तब्दील हो गए और फरिश्ते दुआ कर रहे हैं रहमत की नबी सल्लम पर, ठीक है जी। ऐ ईमान वालों, तुम भी नबी सल्लम के लिए सलामती की दुआ करो और आप पर रहमत की दुआ करो, ठीक है जी। तो ये वो अरबी जुबान का ख़ास पहलू है जिसमें जिसका सामने रहना ज़रूरी है। और हमारे यहाँ जो अगर कोई साथी बैठे हों, तो मैं कोई तनकीस के लिए नहीं कह रहा, हमारे बरेलवी भाई जो हैं वो इसको इस्तेमाल करते हैं गलत तरीके से।
देखिए, ये सिर्फ इस बात को समझाने के लिए कि बरेलवी भाई जो है उनकी गलती दो चंद है। हुवल्लज़ी युसल्ली अलैकुम, वही युसल्लून से वाहिद सीगा है। अब आप इतना अरबी जान गए होंगे कि युसल्लून का वाहिद युसल्ली है। हुवल्लज़ी युसल्ली अलैकुम, अल्लाह की जात है जो तुम्हारे ऊपर दूध भेजती है, यानी जो काम अल्लाह ताला फरिश्तों और अल्लाह ताला के फरिश्ते और अल्लाह कर रहे हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, वही अल्लाह ताला हमारे ऊपर भी कर रहे हैं और फरिश्ते भी। तो मतलब क्या है कि अल्लाह ताला दुरूद नहीं पढ़ रहे बल्कि रहमत नाजिल कर रहे हैं तुम पर भी और नबी पर भी, और फरिश्ते भी यही कर रहे हैं। तो फरिश्ते दुआ कर रहे हैं, गोया जो काम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हो रहा था फरिश्तों के यहाँ और अल्लाह के यहाँ, वही काम सहाबा के लिए हो रहा था। अगर खास भी कर लें तो अल्लाह ताला सहाबा पर और उसके फरिश्ते सहाबा पर सलामती और दुरूद भेज रहे थे, यानी रहमत नाजिल कर रहे थे अल्लाह ताला, और फरिश्ते दुआ कर रहे थे। ऐसे ही यहाँ पर है कि अल्लाह ताला रहमत नाजिल कर रहे थे अपने नबी पर और फरिश्ते उनके लिए दुआ कर रहे थे। तो अगर दुरूद भेजना अल्लाह का काम है अपने नबी पर, तो फिर बड़ी अजीब बात है कि अल्लाह ताला हमारे ऊपर भी दुरूद भेज रहे हैं। तो ये तर्जमा गलत है क्योंकि अरबी जुबान के इस असलूब का ख्याल नहीं रखा गया कि जैसे ही इसका सब्जेक्ट चेंज होता है तो वर्ब के मानी बदल जाते हैं, जैसे तौबा में हुए हैं, जैसे सल्ला में हुए हैं। एक असलूब वाजे कर रहा हूँ, तालील बिला वजाहत। तालील का मतलब होता है ये आपको चीज़ें सामने आती रहेंगी जब वो पढ़ाएंगे आपको आपके उस्ताद। तालील जो है, मैं अगली क्लास में जो भी उस्ताद होंगे उनका तारफ भी करा दूंगा। तो तालील का मतलब ये होता है कि वजह बयान करना, ये इल्लत भी लफ्ज़ है वो भी वजह होती है, और तालील वजह बयान करना। तो वजह बयान करना जो है ये हम क्या करते हैं, मैंने इसलिए किया, बिकॉज, इस तरह के अल्फाज हम बोलते हैं। तो ये हम बोल रहे होते हैं, ये भी ठीक है, गलत नहीं होते, लेकिन कभी कभी हम जुमला इस तरह से बनाते हैं कि बिकॉज वगैरह का लफ्ज़ नहीं बोलते, क्योंकि वगैरह का लफ्ज़ नहीं बोलते, इस वजह से का लफ्ज़ नहीं बोलते, बल्कि जुमले की कंस्ट्रक्शन इस तरह से करते हैं कि दो बातें इकट्ठी कर लेते हैं। ठीक है, मैं आया वो रो पड़ा, तो अब आप समझ रहे होंगे कि मेरे आने से वो रोया है। ठीक है, मैं आया वो रो पड़ा, तो अब मैं आया वो रो पड़ा तो मेरा आना वजह बयान कर रहे हैं हम उसके रोने की। तो कुरान मजीद में भी ऐसा ही है, और हम जब ये कर रहे होते हैं तर्जमा करते हुए हम इसका ख्याल नहीं रखते। वकज़बू वत्तबू अहवा अहम वकुल्लु अम्रिन मुस्तकिर, उन्होंने झुठलाया और अपनी ख्वाहिशों की पैरवी की। तो लगा लगा तो हुआ है और, जैसे मैं आया और वो रो पड़ा, ऐसा ही यहाँ पर है, उन्होंने झुठलाया और ख्वाहिशों की पैरवी की। तो ये ख्वाहिशों की पैरवी की वजह बन रहा है इस जुटलाने की रसूलों को या नबियों को। ठीक है, तो ये बगैर किसी, ये लफ्ज़ बोले इसलिए के, इसलिए के बोले बगैर बता दिया, तो ये उसकी वजह बन गई। वस्तकबरा हुआ व जनूदुहू फिल अर्ज़ी बगैर हक, तकबर किया उसने और उसके फौजियों ने जमीन में बगैर हक। वजन्नू अन्नहुम इलैना ला युरजाऊन, और उन्होंने ख्याल किया कि वो वापस नहीं पलटाए जाएंगे। ये वजह है उनके तकब्बुर की, कि क्यामत को चूंकि वो नहीं मानते तो इसलिए वो तकब्बुर कर रहे हैं, अगर क्यामत को मान लें तो तकब्बुर खत्म हो जाएगा। तो ये भी वजह हो गई, वो तकब्बुर कर रहे हैं वो और उसके लश्कर बिला वजह, और ये ख्याल करते हैं कि उन्हें वापस नहीं पलटाया जाएगा। तो सादा तर्जमा ये हो जाएगा कि उन्होंने ये भी किया और ये भी किया, ऐसा नहीं है, बल्कि ये पहले काम की ये वजह है। ठीक है जी। वलम्मा जात रुसलुना इब्राहिम बिलबुशरा कालू इन्ना मोहलिकु अहले हाजहिल करिया, अहले हाजहिल करिया। तो जब आया हमारे फरिश्ते इब्राहिम के पास बशारत लेकर, तो उन्होंने कहा कि हम इस बस्ती वालों को हलाक करने वाले, ये मोहलिकूना था, अभी हमने तस्निया पढ़ा है, तो कुरान मजीद में ये मिसाल आ गई है, मोहलिकूना जमा था तो नून इसकी तरफ इजाफत की वजह से खत्म कर दिया गया है। तो मोहलेकू अहले हाजे, हम हलाक करने वाले हैं इस बस्ती
KLK, ठीक है जी। इन्ना अहलहा कानू जालिमून, अब ये हलाक करने की वजह बताई जा रही है कि इस बस्ती के रहने वाले जालिम लोग थे, इसलिए इनको हलाक करने के लिए हम आए हैं। आखिजीना मा आता हम रब्बहुम, वो ले रहे होंगे वो नेमतें जो अल्लाह उनके रब ने उनको दी होंगी। इन्नहुम कानू कबला जालिका मोहसिनीन, क्योंकि वो इससे बेशक वो थे इससे पहले नेकियां करने वाले। तो ये आज के असानीफ थे या लिसानी तजियात थे। इस तरह से हम बहुत सारी चीज़ों को अपने आम जुबान में इस तरह से बयान करते रहते हैं कि वो उसमें इस वजह से या क्योंकि हम या इस तरह के अल्फाज हम नहीं बोलते, तो सिर्फ दो जुमले इकट्ठे कर देते हैं जिससे वजह का मफहूम पैदा हो जाता है। तो अब मैं सवालात के लिए हाजिर हूँ, जो भी सवाल करना चाहें वो हाथ के निशान पे क्लिक कर दें। आज लगता है कि सवाल से छुट्टी है। अच्छा, मैंने सबको खोल दिया है, तो आप जो कुछ कहना चाहते हो वो भी कह सकते हैं। सबके मैंने माइक ऑन कर दिए हैं, अब आपकी तरफ से बंद है। नहीं, हाँ, अच्छा, तलत वही सर है जी। मेरा ख्याल है मैंने खोल दिया है, मेरा ख्याल था कि ये सबको कर दे जी जी। जी सलामकुम सर। वालेकुम जी, सलाम। आज के सबक से तो रिलेटेड नहीं है, लेकिन आपने कहा कि जब ये ग्रामर हो गई, जब मतलब आज तो ग्रामर कंप्लीट हो गई, तो और आगे ग्रामर पढ़ने के लिए क्लास में हम कब ज्वाइन कर सकते हैं? क्योंकि मेरे ख्याल से शायद कुछ क्लासेस पहले से शुरू हुई भी हैं ग्रामर की। नहीं, मैं समझा नहीं आपकी बात, कौन सी ओ क्लास? सर, जी सर, आपने कहा ना कि आगे जिनको और ग्रामर पढ़ना है तो वो एक दूसरे उस्ताद का आपने नहीं, नाम लिया। हाँ नहीं, जी मैं वो मेरा ख्याल गलत बात मैं कह गया हूँ, अगर ऐसा कहा है। लेकिन आप पहुंची, आप ओ तक अगली क्लास जो अरबी का अरबी की क्लास है उसको अब हम अलग कर देंगे, वो पहले से कोई शुरू नहीं अच्छा हुई हुई है। उसको हम अच्छा दूसरे, अच्छा हाँ, वो दूसरे लेवल में चली जाएगी। उसमें हम स्टोरीज पढ़ेंगे, ग्रामर सिर्फ उसका एनालिसिस अच्छा होगा, जो अबारत लिखी होगी कि मतलब अच्छा यहाँ पर जी कबला लिखा हुआ तो कबला पर जबर क्यों आई है, इस तरह की चीज़ें सही सही करते जाए। जी तो वो, लेकिन वो ठीक लाइव क्लास नहीं होगी जैसे ये होती है, वो रिकॉर्ड नहीं होगी। अच्छा और इस क्लास की जगह पर, इसी टाइम पर कुरान मजीद शुरू हो जाएगा, अगली दफ़ा नहीं, उससे अगली दफ़ा इंशाल्लाह। यानी कि ये जो हमारा एनालिटिकल स्टडी है अलबयान की, वो तो जारी रहेगी, जी, वो राइट? जाई जाएगी, वो जाई जाएगी। और दूसरी जो अरबी की है, जो वो अलग से हो जाएगी, लेकिन उसके लिए टाइम फेस करना, जो कि मेरे लिए ज़रा अच्छा मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए फिर मैं वो रिकॉर्ड करवा दिया करूँगा। सुबह फजर के लिए उठता हूँ तो उस वक्त रिकॉर्ड हो जाएगी, तो वो आप लोग को मिलती रहेगी इंशाल्लाह, वो हम अपने टाइम पे सुनेंगे। जो अपनी मर्जी से सुनते रहें वो उसमें। अच्छा ठीक है, सही है सर जी। और तो कोई जी, जी, आप कुछ कह रही थी? नहीं, जैसे अजान हो जाए तब उसके बाद फिर मैं कुछ और बात होगी जी। अच्छा।
और सवाल आ गया सिमी साहिबा का, तो आप पहले बात कर लीजिए फिर उनकी तरफ चलते हैं। तलत साहिबा जी, जी सर, सलाम अलैकुम। मैं ये इस आज की क्लास से रिलेटेड नहीं है, लेकिन अगर वक्त है तो फिर मैं बाद में पूछ लूंगी और सिमी साहिबा अपना सवाल पूछ जी लें। जी, सिमी शाहिदा साहिब, शाहिद साहिबा जी, जी आपका माइक ऑन है, आप बात कर सकती हैं। सिमी साहब आपका माइक ओपन है, आप बात कर सकती हैं। साथ कोई इशू है तो मोहम्मद बेग साहेब आप बात कर लीजिए उतनी देर तक। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी। बस छोटे छोटे दो क्वेश्चन थे। एक तो मैंने ये पूछना था कि जो मीनिंग है वर्ड बाय वर्ड कुरान की अगर ट्रांसलेट करें तो वो पूरे मुहावरे या पूरे फिक्रे के साथ उसका मतलब लिया जाएगा या बस जो उसका मीनिंग है बस वही है? नहीं, जहां मुहावरे होंगे वहां मुहावरे का मतलब लिया जाएगा, जहां लफ्ज सिर्फ लफ्ज के तौर पे आया है वहां पर लफ्ज के तौर पर लिया जाएगा। तो वो जैसे हम अपनी जुबान में करते हैं वही नेचुरल तरीका है, वही कुरान में भी इख्तियार किया जाएगा। ठीक है, मतलब उसका पूरा देखा जाएगा कि ये बात किस लिए की जा रही, क्यों की जा रही है, सारा कुछ। जी सब कुछ देखा जाएगा, बिल्कुल नेचुरल रहना चाहिए कुरान में भी और अपने जुबान में भी, जैसे होते हैं वैसे ही वहां होगा। ठीक है, कुछ ऐसी बातें कुरान से लेते हैं जो कि एक जगह पे बयान नहीं होती, वो डिफरेंट जगह पे होती है, मगर जब वो इकट्ठी की जाती हैं तो फिर उसका पूरा मतलब पता चलता है। तो कुरान ऐसी बातें भी करता है डिफरेंट जगह पे? आने में समझा नहीं, कुरान ऐसी बातें करता है? फॉर एग्जाम्पल, एक बात अल्लाह ने अगर की है कि हजरत आदम के बारे में कोई बात चल रही है तो वो पूरी बात एक सूरत में नहीं है, जी जी। वो किसी और सूरत में भी की है, फिर तीसरी चौथी, मगर वो सबको जमा करेंगे तो फिर उसका एक पूरा एक जी जी ऐसा भी है। इसलिए हमारे यहाँ ये असूल है और ये सब हमारे मसालिक में है कि कोई कुरान की किसी आयत की ऐसी तफसीर नहीं की जाएगी जो किसी दूसरी आयत से टकराती हो, क्योंकि वो कुरान मजीद पूरी बात इस तरह से नहीं करता कि जैसे हम टेक्स्ट बुक में करते हैं कि हजरत इब्राहिम शुरू हुए हैं तो पूरी कहानी सुनाएंगे फिर आगे बढ़ेंगे, तो कुरान ऐसा नहीं करता। वो तो अपनी बात चला रहा होता है, उसमें जितनी बात मिसाल के तौर पर लानी होती है वो ले आता है बस, तो उसका तो तरीका ये है। चले ठीक है। अच्छा, एक थोड़ा सा कोर्स से रिलेटेड नहीं है, फॉर एग्जाम्पल हम की अगर नमाज पढ़ते हैं पूरे दिन की, तो कुरान में जिक्र है 5 टाइम की नमाज का या 3 टाइम का ही है? यानी कुरान में 5 टाइम का जिक्र है, वो उसमें 3 टाइम गलती हमारी है,
उसमें जो तीन टाइम है कुरान मजीद ने इस तरह से बयान नहीं किए जिस तरह से हमारी कोई टाइम टेबल हम बनाते हैं। तो मसलन सूरा जो है बनी इसराइल, उसमें बताया गया है कि अकीम सलात ले दलू के शम्स इला गासकिल्लैल, तो रात के छाने तक ले दलू के शम्स पर नमाज पढ़ो। तो ठीक यहाँ इसका मतलब है पर, ठीक है जी। दलूक क्या है? अगर मैं जरा बनाऊं सूरज को इस तरह से, तो सूरज यहां से चढ़ा और यहां पे गुरु हो गया, ठीक है जी। तो ये जो निस्फ ठीक नहार है, यहां पहला दलूक हुआ। जैसे ही वो नीचे जाना शुरू हुआ, इधर से वो टॉप की तरफ जा रहा था, अब वो नीचे जाना शुरू हो गया, ठीक है। तो जैसे ही वो झुका है तो इसको दलूक कहेंगे, ठीक है। ओके फिर एक दलूक जो है वो बिल्कुल आप यूं 60 डिग्री का यहां बनाए, तो एक दलूक यहां पे है, इसको वो मरल ऐन का दलूक कहते हैं। मरल ऐन, मरल ऐन का मतलब ये होता है कि आदमी अगर मगरब की तरफ मुंह करके खड़ा हो और सर झुकाए बगैर सूरज को देख सकता हो, सिर्फ आंखें उठाकर, सर ना ऐसे करना पड़े, ठीक है। ये ठीक है दूसरा दलूक है। फिर सूरज डूबने पर तीसरा दलूक है, ठीक है। फिर जरा ठीक है ऐसे आ जाए तो ये जो लाइन इधर लगाई थी यहां भी लगा दें, तो ये चौथा दलूक है जहां अंधेरा होता है, ठीक है जी। तो सूरज जी और नीचे चला गया। अब ये दलूक तो सारे हो गए, लेकिन अब सूरज ने चढ़ना शुरू करना है, तो फजर है, तो इसलिए अलग से फजर बयान कर दी कि अकिम सलात ले दलूक शम्स इला गसक लैल, गसक लैल यहाँ पे आ गया, ठीक है जी। रात छाने तक हमने हर दलूक पर नमाज पढ़नी है। वह कुरान अल लोग फजर जिसे उर्दू में पहर भी बोलते हैं, जी। पहर जिसको हम बोलते हैं। नहीं, मैं लफ्ज़, आपकी आवाज कट रही है इसलिए मैं सुन नहीं पाया। जी तलूक का मतलब पहर भी बोलते हैं उर्दू में। नहीं, पहर हाँ उर्दू में बोल सकते हैं, लेकिन असल मतलब है झुकाओ। झुकाओ ओके असल मतलब इसका झुकाओ है। सूरज हर झुकाओ पर पढ़ना है गसे के लैल तक, रात के छाने तक। तो देखिए अब दलूक गसे कुल लैल तक चलेंगे, जब छा गई रात तो बस दलूक अब काउंट नहीं होंगे। उसके बाद कहा हुआ कुरान अल-फज्र काना मशहूदा, तो फजर एक चीज हो गई, पहला दलूक दो नमाजें हो गई, तीसरा दलूक तीन नमाजें हो गई, चौथा दलूक तीसरा दलूक चौथी नमाज हो गई, और आखिरी दलूक जो है उसमें पांचवी नमाज होगी। तो ये पांच नमाजें हैं, और इसको कहीं बयान कर दिया गया है अशी, ये जो टाइम इस दलूक से लेकर है रात छाने तक, इसको कहीं एक लफ्ज से बयान कर दिया गया अशी का। अशी अरबी जुबान में असर से लेकर रात छाने तक के टाइम को कहते हैं, ठीक है। तो कहीं अशी के लफ्ज से बयान कर दिया है, और इन नमाजों को अबकार के लफ्ज से यानी सुबह के लफ्ज से बयान कर दिया है। तो अबकार और अशी, तरफ नहार, ये आप देखिए कि फजर एक तरफ है दिन के, और मगरब और असर, मगरब और इशा एक तरफ है, तो इस तरह से बयान किया। लेकिन सूरा जो ये बनी इसराइल है, इसमें तो पांचों को अल्लाह ने बिल्कुल वाज़ह लफ्जों में बयान कर दिया, जिस आयत के भी मैंने वजाहत कि ये बेसिकली कि आपने इलमी तरीके से समझा दिया, आम बंदे के लिए जरा मुश्किल है ये समझना। हाँ, लेकिन वो अरबों के लिए तो ये आम चीज है ना, उनके लिए तो दुलूक का लफ्ज ऐसे ही, जैसे हम कहें भाई हर सूरज के हर झुकने पर नमाज पढ़ो, तो उनको पता है जी इसको कहते हैं, उनको पता है। और पुराना जो आदमी होता था, हम तो घड़ियां देख देख के टाइम नोट करते हैं। मुझे अपनी नानी का याद है कि वो सेहन में धूप देखकर बताती थी कि ये टाइम हो गया, चलो भाई। जी उनके उनके अल्फाज होते थे भाई, पेशी का टाइम हो गया यानी जोहर का, डीगर का टाइम हो गया यानी असर का, तो वो साय देख कर बताती थी। उनके यहाँ तो ये सायों का दलूक जो है ये बिल्कुल वाजे होता है। तो पुराने लोगों के लिए तो ये सूरज का उतार चढ़ाव कोई मसला नहीं था, और लफ्ज़ दलूक उनका अपना लफ्ज़ है, तो इसलिए अरबों के लिए तो ये बिल्कुल वाजे था। अलबत्ता हमें अब समझाने के लिए जरा वाकई ये मेहनत करनी पड़ती है जो मैंने अभी की है, तो ये बात आपकी ठीक है, लेकिन अरबों के लिए कोई मसला नहीं था ये। ठीक है चले बहुत शुक्रिया। अभी मेरे ख्याल में कोई और सवाल होंगे। जी, बिल्कुल। एक चीज जल्दी बताइएगा, प्रोग्राम के एंड में चाहे बता दें कि आपका ऑस्ट्रेलिया विजिट आपका यूट्यूब पे आ गया या नहीं आया अभी? जो अल्लाह की कहानी इंसान की जुबानी था या इंसान की जुबानी अल्लाह की कहानी, कुछ ऐसा था वो? जी, इंसान की कहानी अल्लाह की जुबानी जी। जी अवेलेबल है यूट्यूब पे? मेरा ख्याल होना चाहिए, काफी देर हो गई है। मेरी तरफ से तो उन्होंने ले लिया था मुझसे जो यानी इजाजत के डाल दे, मैंने कहा डाल दे, तो मुझे तो कोई नहीं थी, तो मैं वैसे पता कर लूंगा, मुझे मालूमात में नहीं है। मैं अपनी चीजों में बिल्कुल इस तरह का भूल जाने वाला आदमी, बस काम करता रहता हूँ। उन्होंने जरूर डाल दिया होगा,
हो सकता है कि ऑस्ट्रेलिया का जो अलमर्द की वेबसाइट है उस पर मौजूद हो, तो वहाँ देख लीजिए। चलिए ठीक है, बहुत शुक्रिया, जजाक अल्लाह। अच्छा, दो सवाल और आ चुके हैं। तो सीमी शाह साहब, आपके अगर माइक वगैरह ठीक है तो आप बात कर सकते हैं। मेरा ख्याल है इनका कोई या प्रॉब्लम नेट का हो रहा है या क्या चक्कर है। अच्छा जी, उतनी देर तक रिजवाना हुसैन साहब आप बात कर लीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर जजाकल्ला, ग्रामर में बहुत सारी चीजें हैं जो समझ में आ गई हैं। अच्छा, जो बिल्कुल वो सर। अरबी की बुक थी सर, उसमें जो लास्ट लेसन था फेल अमर और फेल नहीं का, उसमें जो बुक में दिया हुआ था उसमें फेल अमर में भी ना का हर्फ लिखा हुआ था। हाँ, वो गलती से लिखा गया, वो टाइपिंग की गलती है, उसको निकाल दीजिए वहाँ से। वो मैंने भी देखा था, यहाँ पढ़ाते हुए मुझे मिल गया था, तो मैं चूँकि उस स्लाइड भी मैंने उसी से बनाई हुई है कट पेस्ट करके, तो वो यहाँ भी वो गलती आ गई थी, तो वो वाकई गलती है इसमें। दूसरा सर एक और सवाल था कि जब बहुत सारी तफसीरों में भी उसमें भी देखते हैं कि जब लोग किसी चीज की वजाहत कर रहे होते हैं ना, तो एक आयत का एक हिस्सा लेकर किसी जगह पर बयान कर देते हैं, तो आया ये सही होता है कि एक आयत का कुछ हिस्सा ले लिया जाता है? नहीं, ये गलत है। अगर वो उतना हिस्सा लेकर मानी वही बयान कर रहे हैं जो उसके पूरे कॉन्टेक्स्ट में है, तो फिर तो गलत नहीं है। लेकिन अगर आप उसका टुकड़ा अलग करके उसके मानी चेंज कर रहे हैं, तो फिर गुनाह की बात है। मैं इसकी मिसाल दिया करता हूँ कि कुरान मजीद में एक आयत है जिसमें ये कहा गया है कि नमाजियों के लिए हलाकत है। तो मैं अगर शोर मचा दूँ कि अल्लाह ताला ने नमाजें हराम कर दी, नमाजें हराम कर दी, तो क्या ये दुरुस्त होगा? पहले के उसके कॉन्टेक्स्ट में रखकर वहां देखें तो कहा गया कि उन नमाजियों के लिए हलाकत है जो रियाकारी करते हैं और ये करते हैं। तो कॉन्टेक्स्ट में रखकर जो उसका सही मफहूम है, उसको अगर आप फिर टुकड़ा के तौर पर भी बयान कर दें तो गुनाह नहीं है। लेकिन अगर आप वहां कॉन्टेक्स्ट में मतलब और हो, उस टुकड़े का मतलब आप और ले रहे हो, तो फिर ये कुरान की तहरीफ होगी और ये कबीरा गुनाह में से है। जजाकल्ला सर। जी दानिश फजल साहब जी, आप अपना, मैंने माइक ऑन कर दिया। वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम जी। वो जो आप अरबी की स्टोरी अभी जो इसके बाद पढ़ाएंगे, तो वो उसका पहले से हमें मिल जाएगा या उसको कहाँ अपलोड करेंगे आप? हाँ, मैं वो इंशाल्लाह अगली क्लास में, वो हाँ अगली क्लास में बता दूंगा, क्योंकि वो अगली क्लास मेरी आखिरी होगी आप लोगों के साथ इस सब्जेक्ट के साथ। तो उसमें मैं फिर आपको बता दूंगा कि आप कहाँ से लेंगे चीज़ें और कैसे हम उसको पढ़ेंगे। ठीक, इंशाल्लाह। वो भी एक बुक के फॉर्म में होगी? मेरा ख्याल है कि वो आपको नेट पे ही चीज़ें मिल जाएंगी। वो कोई मैं खुद नहीं लिख रहा हूँ, राइटर्स की लिखी हुई चीज़ें इस्तेमाल करूँगा, बल्कि जब उसकी भी आखिरी क्लास होगी तो फिर मैं पूरा एक कोर्स आप लोगों को इंशाल्लाह बताऊंगा, जो यानी क्या क्या चीज़ें आप मज़ीद पढ़ेंगे, क्योंकि ये इसकी 3-4 लाइनें बनती हैं। अगर आप मजहब की तरफ, चूंकि हम तो मजहब के लिए बैठे हुए हैं, तो उसकी फिर कुछ किताबें होती हैं कि आपको उनकी वोकैबलरी, उनका स्लूब, उनका स्टाइल पता चल जाए, तो वो पूरा एक मैंने बना रखा हुआ है। वो इंशाल्लाह जैसे ही आप अगले लेवल में निकल जाएंगे तो उस वक्त बताऊंगा। तो मैं अगली क्लास में आपको ये रीडिंग मटेरियल जो है वो बता दूंगा कि कहाँ से आपको मिलेगा, और या मैं आप लोगों को दे दूंगा। ठीक है जी। जी जी तलत भाई साहब, आपकी बारी अब आ गई दोबारा। सर, वो दूसरे जो अनरिलेटेड सवाल है वो फिर मैं किसी वक्त करूंगी, मुझे कुछ और बात याद आ गई सर। सूरह निसा की आयत नंबर 3, जी, तो इसमें है ना कि अगर तुम्हें इस बात का डर हो कि नाइंसाफी करोगे तो फिर औरतों से निकाह कर दी जाए, तो उसमें मैं इनकी पढ़ रही थी कि ये औरतें, जाहिरी बात है अगर वो औरत है तो फिर तो वो बालिग हो गई, तो अब तो वो ऑर्फन नहीं रही, राइट? तो यहाँ पे उन औरतों का जिक्र है जो उन बच्चों की माएं होंगी, खाला होंगी या कोई होंगी, के वो फिर आए और इन्वॉल्व हों, तो वो इनके घर में आके रहेंगी,
या वो बच्चे की किफालत करते रहेंगे और बच्चा उनके पास रहेगा. दैट इज व्हाट आई एम अंडरस्टैंडिंग विद दिस थिंग. am I राइट? मैं सही हूँ उसको समझने में? जी बिल्कुल ऐसा ही है. ये माए है. अच्छा. अल्लाह ताला ने ये सलूशन दिया है कि जो मर्द हैं वो इन औरतों इन बेवा औरतों से शादी कर लें जिनके बच्चे यतीम हो गए हैं, तो वो उनके घर में आकर रहेंगे ताकि जो माल है बच्चों का, यतीम बच्चों का, उसकी निगरानी उनकी माँ करती रहेगी आपके घर में होते हुए, और बच्चों की भी देखभाल होती रहेगी. तो इस तरह से बेवा को भी सहारा हो गया, बच्चों को भी सहारा हो गया, और उनका जो प्रॉपर्टी पैसा वगैरह है जो बाप ने उनके लिए छोड़ा है उसकी हिफाजत का इंतजाम भी होगा. ये अल्लाह ताला ने सलूशन दिया होगा उसमें. अच्छा, अब ये तो उसमें था ना कि यतीम तो वो होता है जिसके वालिद का इंतकाल हो गया है, तो क्या हम ये आयत अप्लाई कर सकते हैं कि फॉर एग्जाम्पल किसी की बीवी जो है वो उसकी डेथ हो गई, अब बच्चे हैं और आदमी अपने काम करता है, तो इस तरह अगर कोई औरत है जो शादीशुदा नहीं है तो वो इस बच्चे के लिए भी ये कर सकती है कि उस आदमी से शादी कर ले और फिर बच्चों को भी मतलब देख ले, ये भी हो सकता है? हाँ बिल्कुल, ये तो हर सूरत में बिल्कुल हाँ बिल्कुल जी. अच्छा, एक और पॉइंट इसी से कनेक्टेड है कि फॉर एग्जांपल जैसे लोग किसी के बच्चे हैं, माँ बाप नहीं है या वो, तो वो अपने पास उनको रख लेते हैं कि भी बच्चे को कोई देखने वाला नहीं है. तो सवाल ये उठता है जो बहुत सारे लोग कहते हैं, फॉर एग्जांपल मैं एक बच्चे को लेती हूँ, लड़का है वो, अब जब वो जवान हो जाएगा तो मैं क्या उसको घर से तो बाहर नहीं निकालूंगी, और ये कि अब मैं क्या उससे पर्दा करने लगूंगी जो कि मेरे लिए एक इमोशनल रिलेशनशिप उस बच्चे के साथ हो गई है जो रिस्पेक्ट करता है मुझे माँ की तरह, तो यानी कि इसमें सॉफ्टनेस है किसी हद तक, क्या हम इसको किस तरह लें कि अब उस बच्चे के साथ हम किस तरह घर में रहें, ये मुझे पूछना है. असल में हमारे यहाँ बदकिस्मती ये हुई है कि जो मर्द औरत के ताल्लुक के बारे में जो तस्वुरात हैं कुछ ज्यादा ही हमने संगीन बना दिए. सही. और ऐसा है नहीं है. कुरान मजीद में वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि हम हमारी बीवियां हमारे दोस्तों के साथ इकट्ठे बैठ के खाना खा सकती हैं, सूरह अहज़ाब सूरह नूर में तो वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है. तो इस तरह से जो बच्चा आपके घर में पला बड़ा है वो जाहिर है कि आपके बेडरूम तक ना जाए, जैसे कि होता है अपने बच्चों को भी हम नहीं जाने देते सगे जो, तो बस उन एहतियातों के साथ वो घर में रहेगा, वो आपको माँ समझ रहा है, माँ आप उसको समझ रही है, तो कोई मसला नहीं है इसमें, कोई हर्ज नहीं है वो बातें. हाँ, लेकिन चूंकि आपको मालूम है कि वो आपका सगा बेटा नहीं है, तो बाज़ का हम अपने बच्चों के सामने कुछ ज्यादा बेहतियाती भी कर लेते हैं. हाँ. वो उसके सामने ना करें, बस इतना इस तरह की. राइट, यानी कि हम अपने बच्चे को गले लगा लेते हैं. हाँ, तो इस तरह की जब आपका एक, हाँ, यानी कि जाहिरी बात है वो सगा बेटा तो नहीं है लेकिन उससे एक माँ का ताल्लुक कायम हो गया और इसमें पाकी है, एक पाक रिश्ता हमने अपने बच्चे के साथ बनाया हुआ है. मेरी एक फ्रेंड है, वो उनके बच्चे नहीं है, वो बहुत चाहती हैं, तो मैंने उनको कहा कि आप इस तरह से, लेकिन वो तैयार नहीं है क्योंकि वो यही बिलीव करती हैं जो उन्हें बताया गया कि जब अगर लड़की लूंगी तो फिर मेरे शौहर के साथ उसका पर्दा है तो वो कैसे घर में रहेगी, और अगर मैं लड़का अडॉप्ट कर लूं तो वो, तो मैंने कहा देखो इसका बच्ची के बारे में तो कुरान में वाज़े अल्फाज मौजूद है कि जो बच्चियां होती हैं वो तो माँ जो गोद ले लेती है. वो असल में हमारे यहाँ चूंकि वो माशरा बना ही नहीं जो अरबों के यहाँ था, अरबों के यहाँ इस तरह के रिश्ते बड़े अहमियत रखते थे. तो मसलन रज़ाई माँ जो होती है वो बिल्कुल सगी माँ की तरह है, वो रिश्ता कायम कर लें अगर नहीं होता तो. अब हमारे यहाँ तो ये पाकिस्तान में फतवे दिए जा रहे हैं कि आप किसी बच्चे को इस तरह ले ही नहीं सकते, गोद ले ही नहीं सकते. हाँ, ये गलत बात, ये तो बिकॉज इट डजंट मेक सेंस, क्योंकि हमारी हुकूमत कितना कर रही है यतीम बच्चों के लिए. अमेरिका में तो यतीम बच्चों के लिए इतने जगहें हैं, इतने फॉस्टर मदर्स हैं, लोग वॉलंटियर काम करते हैं और उन बच्चों को मोहब्बत से पढ़ाई और सब कुछ हो रहा है. ये हमारे मुल्क में तो है नहीं, तो इन बच्चों का बेचारे सड़क पे फिरते हैं और भीख मांगते हैं और क्या उनका, उन बच्चों का हशर होता है. तो यानी कि एक इंसानियत के नुक्ते निगाह से अगर इसको देखा जाए तो ये बिल्कुल अच्छी बात है कि आप यहाँ 10-10 बच्चों को एक औरत ने अपने घर में पाल के रख पाला हुआ है उनको, हालांकि इतना पैसा उसके पास नहीं है, हड्डियां ला के दी है वो जाके, और बिल्कुल बेकार जो गोश्त सस्ता मिलता है वो बड़ा सा पॉट सूप का बनाती है. उसने 10 बच्चे, उसके अपने बच्चे भी हैं, 5 उसके अपने बच्चे हैं, 15 बच्चे, लेकिन ऐसी औरतों को हुकूमत मदद करती है, उनको पैसे देती है. अगर आप किसी, अगर मैं फर्ज किया कि मेरे पास पैसे नहीं, मैं बच्चे को ला के अपने घर में रखूं, तो हुकूमत मुझे पैसे तनख्वाह देगी,
अच्छा ये जी बिल्कुल इसको फॉस्टर केयर कहते हैं, कि या तो फिर कोई उस बच्चे को अडॉप्ट कर ले, उस वक्त तक मैं इस बच्चे को अपने पास रखूंगी तो मुझे पैसे मिलेंगे, अपने लिए भी मिलेंगे क्योंकि मैं इतनी गरीब हूँ कि मुझे अपने खाने के लिए नहीं है, तो लोग इसको एज अ जॉब करते हैं कि मुझे भी मिल जाएगा, मुझे ठिकाना भी मिल जाएगा और मैं बच्चे भी पाल लूंगी, तो 3, 4, 5 बच्चे उनको दे देंगे, आप इनको संभालें देखें, और फिर वो इंस्पेक्ट करते रहते हैं आके कि बच्चों की हालत सही है, उसको मारा पीटा तो नहीं है, बच्चों को कुछ ऐसे तो नहीं किया, तो वो मतलब यहाँ का सिस्टम माशाल्लाह इस्लाम में यही होना चाहिए, जो अकल अगर इस्तेमाल नहीं करें तो बहुत अच्छा हो वाकई तो सकती बहुत है ये अच्छा चीज। है, पता नहीं हमारे यहाँ ये वाकई ऐसी और सच्ची बात है कि जब माँ ने बच्चा लेकर पाला होता है वो खुद काफी बड़ी हो गई होती है उस बच्चे के मुकाबले में, तो वो तो आमतौर से एहतराम ही होता है। हाँ बिल्कुल जी सर, किसी और का तो हाथ रेज नहीं है तो मैं एक बात और पूछ लूँ। मैं देख लेता हूँ ये भी जी, एक दानिश फजल साहबा का फिर है मेरा। अच्छा बस छोटी सी बात है, कोई जी ज्यादा लंबा मैं टाइम नहीं लूंगी। जी जी सर वो उसमें लो बात करने में बाज दफा जहन से बात ही निकल जाती, आप मुझे ये थोड़ा डिटेल होगा, आप मुझे ये बात समझा दीजिएगा कि और भी लोगों से मैंने सुना तो मैंने कहा शायद मैंने सुनने में गलती की हो, रियासत इस्लामी रियासत के बारे में गामदी साहब ने एक कुछ बात कही थी कि यानी कि क्या मुसलमान नहीं होंगे जब इस्लामी रियासत होगी, तो अगर सब लोगों को आप दीन की दावा दें और जब लोग मुसलमान हो जाएंगे तो ये लेके एक शोभा है, फॉर एग्जाम्पल पॉलिटिक्स एक शोभा है, तो जिसमें कि एक जमात बनाना इस्लामी और फिर कहना कि नहीं अभी इस्लामी जमात को आना चाहिए और वो जमात हुकूमत कायम करेगी, तो आप समझ रहे हैं मैं क्या बताना समझाना चाह रही हूँ मेरी बात। जी जी मैं समझ रहा हूँ, सवाल क्या है आपका? हाँ सवाल ये है कि मुसलमान हम मुसलमान है, हमारा मुल्क मुसलमान है, तो मुसलमान ही लोग होंगे जो कि लॉ जीने के जो इस्लामी जूरिस्प्रूडेंस होगी वो जाहिरी बात है कुरान के लॉ के मुताबिक होगी, तो हम इसको क्या नाफिज करने में इसका मतलब हम लेंगे, या ये कि एक इंसान एक हुकूमत बन गई है वो सारे लोग मुसलमान हैं और अल्लाह से डरने वाले हैं तो ऑटोमेटिकली फिर जाहिरी बात है वो इसको फॉलो करेंगे। जी रामजी साहब का कहना यह है कि जबरदस्ती एनफोर्स ना किया जाए लॉ को, बल्कि हाँ अवाम के अंदर मजहबी बेदारी पैदा की जाए। जब पाकिस्तान सारा मुसलमानों का है और वो कानून इस्लामी को पसंद करते हैं, तो ऐसा क्यों नहीं होता कि पार्लियामेंट खुद आगे बढ़कर उसको नाफिज करे, बजाय इसके कि आप पार्टियां बनाएं और हुकूमत हासिल करने की कोशिश करें और ये करें और वो करें। आप लोगों की तरबियत ये करें कि वो पार्लियामेंट में जो आ रहे हैं वो भी मुसलमान हों, अच्छे पक्के मुसलमान जी हों, और वो इस्लाम के लिए काम करें, फिर वो आराम से हो जाएगा। अभी टर्की में देखिए कितने आसानी से हो गया है, तो वो जा चुके वहां, जी तो इस तरह से ही होना चाहिए। अगर जबरदस्ती नाफज करेंगे तो वो फिर एहतजाज होने लग जाते हैं और लड़ाइयाँ होती हैं और झगड़े होते तो उसका कोई फायदा नहीं होता। नहीं सर, यही यही बात मुझे समझ नहीं आ रही जो कह रहे हैं ना कि जबरदस्ती नाफिज करेंगे, फॉर जी एग्जाम्पल यानी कि इम्प्लीमेंटेशन तो होगी ना इस्लामी लॉ की, नहीं, इस्लामी लॉ की और जो सजाएं अल्लाह ताला ने बयान की हैं कि ये करने पे इसको ये सजा देनी चाहिए, तो ये जबरदस्ती तो नहीं होगी, ये तो एप्लीकेशन ऑफ लॉ होगा जो कि हमें हम करेंगे क्योंकि ऐसे अल्लाह का हुक्म है। बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन मिसाल के तौर पर सही मैं बैठ जाता हूँ, वजीर आजम बन जाता हूँ, तो क्या मैं पार्लियामेंट की मर्जी के बगैर कानून नाफिज कर सकता हूँ? हाँ, तो बस नहीं ऐसा ही है। जब पार्लियामेंट में मैं जाऊँगा तो पार्लियामेंट में जाते ही मैं जा कहूँगा कि मैं जरा ये चोरी की सजा ये नाफिज करना चाहता हूँ, तो पार्लियामेंट मेरा साथ देगी तो हो जाएगा, नहीं देगी तो नहीं होगा। ये है असल में रुकावट, ये है। खाली ऊपर बादशाह की तरह बैठ के, हाँ बादशाह बन जाऊं मैं और जिस माने हाँ पुराने जमाने में, उधर फिर एक और बात है। फिर लेकिन तो फिर डिक्टेटरशिप हो जाएगी हाँ, तो ये मसला है। ये तो ये बात समझाना चाह रहे हैं कि तो हम जबरदस्ती नहीं कर सकते इस निजाम में, जो जमहूरियत का, इसमें जबरदस्ती नहीं हो पाती। ठीक है सर जी, मेरी बात मुकम्मल हुई, शुक्रिया बहुत बहुत सर, आपने इसको अच्छा क्लियर कर दिया मेरे लिए, जजाक अल्लाह। जी, अब सीमी शाहिद साहब, आपका अगर माइक वगैरह ठीक हो गया हो तो। हेलो जी जी फरमाइए।
जी आपकी आवाज आई थी हेलो की, वो उसके बाद फिर बंद हो गई आपकी आवाज। आप एक्चुअली दो जगह से कनेक्टेड हैं और जी वो मेरी आवाज जा रही आ नहीं रही आप जी, अब आ गई, अब आ गई, नहीं रही आपको जी, अब आ गई जी। मैंने सूरह 3 पर एक सवाल आपको भेजा था। हाँ हाँ बिल्कुल, क्वेश्चन में जी बिल्कुल, मैं भूल गया आज तो उसमें ये सवाल आपका जो था वो ये था कि हजरत ईसा का जिक्र पहले क्यों है, फिर हजरत मूसा का, और फिर नबी सल्लम का जिक्र इस तरतीब से क्यों हुआ है। तो इसको यूँ समझिए कि जो जुबान के अंदर हम बाज़ औक़ात इस तरह से बात नहीं करते कि कोई तरतीब देनी होती है। मसलन बच्चों के आमतौर से हम कहते हैं भाई फलां फलां आ जाओ भाई, तो अब जो भी घर में रवानी वाले जुमले बने होते हैं हम उस तरह से बोल देते हैं। तो ये बाज़ औक़ात जुबान के लहजे में ये दुरुस्त नहीं होता कि तूरे सीनीन पहले आता, फिर हज़रत ईसा का जिक्र आता, तीन ही वज़ैतून, और फिर बलदुल अमीन आता। ठीक है जी, एक तो ये वजह है। नबी सल्लम का जिक्र आखिर पे क्यों हुआ है उसकी भी एक हिकमत है, क्योंकि इस खाना बलदुल अमीन में दो दफ़ा ये काम हुआ है जो तीन और जैतून और तूरे सीन पर एक एक दफ़ा हुआ है। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माईल के ज़माने में एक काम हुआ और फिर नबी सल्लम के ज़माने में काम हुआ, तो इसलिए बलदुल अमीन का जिक्र तो एंड पे ही होना चाहिए था कि वो जैसे बात शुरू हुई और मुकम्मल हो गई। तो हज़रत ईसा और हज़रत मूसा का जिक्र बस ऐसे जैसे हम कलाम में कर देते हैं। अब मसलन अपने बच्चों के नाम लें तो बाज़ का हम पहले छोटे का ले लेंगे, बड़े का बाद में, तो वो कोई तरतीब देना मकसूद नहीं होता। तो यहाँ पर असल में दैनूनत के मकामात को बताना पेश नज़र है, ना कि कोई तरतीब, तो इस वजह से ये हुआ है। लेकिन मक्का मुअज़्ज़मा का जो आखिर पर जिक्र है उसकी वजह यह है कि दोनों दैनूनतें जो हज़रत मूसा वाली है और हज़रत नबी सल्लम वाली है, और हज़रत ईसा वाली है और नबी सल्लम वाली है, ये दोनों मक्का मुअज़्ज़मा से जुड़ी हुई है, क्योंकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ताल्लुक यहाँ से। तो बात अगर पहुंच गई हो तो सर मेरी आवाज आ रही है? जी जी आ रही है। बट सर ये जरा रैंडम लगता है क्योंकि ये तो इट्स अ वर्ड ऑफ गॉड एंड यू कांट से कि रैंडमली इस तरह बात हुई, किसी वजह से हर प्लेसिंग होती है। आप फराई स्कूल भी यही कहता है कि देयर इज आपकी जो भी आप बात कर रहे हैं वो इम्पोर्टेंट है, किस तरीके से आप कर रहे हैं और आप उसको अहमियत देते हैं, और आप अब अभी कह रहे हैं कि नहीं ये बस रैंडम बात हो गई है, सो इट डजंट मेक सेंस। नहीं, मैं रैंडम नहीं कह रहा हूँ, मैंने ये लफ्ज़ नहीं बोला, मैं ये कह रहा हूँ कि जुबान की तरतीब एक होती है, एक जमाने की तरतीब होती है, क्रोनोलॉजिकल जो तरतीब होती है, तो हर जगह पे क्रोनोलॉजिकल तरतीब नहीं चलती, कहीं कहीं लैंग्वेज की तरतीब चलती है। ये लैंग्वेज की तरतीब में आए हैं, मैं ये कह रहा हूँ कि ज़ुबान में हम बाज़ औक़ात अपनी सहूलत के एतबार से कुछ लफ्ज़ जो मुश्किल, मसलन ख़वातीन व हज़रात, ख़वातीन हम पहले बोलते हैं, मर्दों का मुआशरा है, हज़रात व ख़वातीन नहीं बोलते। तो अगर आप मुझसे पूछें कि ख़वातीन व हज़रात में तुमने ख़वातीन पहले क्यों बोला, तो मैं कहूँगा ज़ुबान की वजह से। तो कुछ चीज़ें ज़ुबान की तरतीब होती हैं और कुछ चीज़ें मज़मून की तरतीब होती हैं। तो सूरह तीन और वतीन और जैतून में और तूरे सीनीन में जुबान की तरतीब है। मेरी बात पहुंची या नहीं पहुंची? जी जी जी। हाँ, तो ये तरतीब जुबान की तरतीब है। तो जुबान में हम ख़वातीन हज़रात बोलते हैं, अगर मैं बोल दूँ हज़रात ख़वातीन तो लोग हो सकता है हंस पड़े इस बात पर। तो मेरी लैंग्वेज ही इजाज़त नहीं देती कि मैं हज़रात ख़वातीन कहूँ, मेरी लैंग्वेज मुझे मजबूर करती है कि मैं ख़वातीन हज़रात बोलूँ। तो ये वो वजह होती है, बाज़ लैंग्वेज में होती हैं और ये ज़रूरी होती हैं, इनका अगर पैरवी नहीं करेंगे तो कलाम खूबसूरत नहीं रहेगा, उसकी वो जो लोग हैं वो अजनबियत महसूस करेंगे। तो ये इस वजह से हुआ है। तो लेकिन जो मक्का मुअज़्ज़मा बलदुल अमीन का जिक्र है उसकी मैंने दूसरी वजह भी बताई है, इन दो की तरतीब में, यानी वतीनी व जैतून और तूरे सीनीन की तरतीब लैंग्वेज की वजह से है, और बलदुल अमीन की तरतीब में भी लैंग्वेज तेरे बहस है, लेकिन वो खाना काबा चूँकि मरकज़ है तो वो पीछे भी जुड़ रहा है और नबी सल्लम के साथ भी जुड़ रहा है, तो इसलिए उसको वहाँ पर रख दिया गया। सर ये मैं बाद में थोड़ा सा और पूछ लूंगी, अब मुझे पूरी वजाहत नहीं हुई, अगर किसी और सवाल है तो वो आने, कोई किसी का सवाल नहीं, आप कर लें बात, कोई बात नहीं। और आप जब ये कहते हैं कि ये लैंग्वेज का असलूब है तो कैसे, मतलब बिकॉज अरेबिक में आप अरेबिक की बात कर रहे हैं, उसमें ही असलूब होता है कि
तो बट वाई वाई आई मीन सूरे मतलब तूर का जिक्र क्यों आया, क्योंकि हमेशा ये जिक्र आता है और वो सेकेंडरी आता है। हाँ मैं समझ गया बात आपकी। देखिए मैं उर्दू की मिसाल मैंने ख्वातीन और हजरात इसलिए दी कि जी वो तो समझ आ गई जी। अब जुबान का जरूरी नहीं कि वो रोजाना के बोलने में ऐसा हुआ हो, बाज़ होता है कि हम लफ्जों की तरतीब इस तरह से बनाते हैं खुद ही, यानी वो खा रोजाना बोला जा रहा है या नहीं बोला जा रहा, हम तरतीब बनाते हैं जुबान के स्ट्रक्चर के अंदर। तो जुबान का स्ट्रक्चर आप जरा अकेले बैठ कर कभी पहले बतूरे सीनीन बोलिएगा, तूरे सीनीन बतूरे सिवाओ के साथ, और फिर तीन व जैतून बोलिएगा, ठीक है जी। तो आपको पता चल जाएगा कि नहीं इसमें कुछ जुबान के एतबार से वो जो रिदम चाहिए जो इसके बोलने में वो रुकावट आएगी आपको, तो अकेले बैठकर बोल कर देखिएगा। अल्लाह ताला इतने कमाल दर्जे का कलाम तख्लीक करते हैं, या नहीं हालांकि वो खालिक हैं, कि उन्होंने ये ख्याल रखना है कई चीज़ों का। मैं इसको एक मिसाल से समझाता हूँ, इंसान की मिसाल अल्लाह ताला से नहीं देनी चाहिए। तो अलामा इकबाल के बारे में ये कहा जाता है कि अलामा इकबाल जब शायरी में कोई लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे तो उसको लिख कर देखते थे कि लिखा हुआ खूबसूरत लगेगा कि नहीं लगेगा, तो अगर नहीं लगा खूबसूरत तो उसको वो इस्तेमाल नहीं करते थे। चुनाचे अगर आप गालिब और इकबाल का दीवान देखें और आज के जदीद शायरों का दीवान देखें खोल के, तो आपको एक नुमाया फ़र्क नज़र आएगा कि इनके यहाँ लफ्ज़ लिखे हुए भी खूबसूरत हैं, जबकि जदीद शायरों में वो हर लफ्ज़ ले आते हैं उसका ख्याल नहीं करते। तो क्या अल्लाह ताला से हम ये तवक्को रखते हैं कि वो जुमला इस तरह से बनाए कि जुबान पे उखड़े बोलते हुए? नहीं बनाया उन्होंने, बस। तो जुबान की तरतीब का मतलब ये था मेरा, मैंने ख्वातीन हजरात इसलिए बोला कि वो मुझे समझाने में आपको आसानी हुई कि जुबान में हम गलत नहीं है लैंग्वेज के एतबार से कि मैं हजरात और ख्वातीन कहूँ, वो मेरी जुबान का आहंग नहीं तकादा करता है कि मैं पहले ख्वातीन बोलूँ फिर हजरात बोलूँ। ऐसे ही वतीन व जैतून व तूर सीनीन, देखिए किस तरह से उठाया है कलाम को। एक ये बात है जो मेरे ख्याल में मेरे तरजीह में लैंग्वेज का मसला है। अलबत्ता जो मानवीय एतबार से अगर आप देखें तो एक पहलू में, लेकिन वो बहुत कमज़ोर है, मैं उस पर खुद मुतमिन नहीं हूँ इसलिए, लेकिन आपको अर्ज कर देता हूँ कि हज़रत ईसा और हज़रत मूसा ये अरबों के लिहाज से गैर दीन है, जिस तरह हमारे लिए आज भी ईसाई और यहूदी गैर दीन है, तो कुरैश मक्का के लिए ये गैर दीन है। मक्का मुअज्जमा में जो दीन आया इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने में और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, ये उनका अपना दीन है। जैसे हम मुसलमान होने को अपना दीन कहेंगे और यहूदियों को दूसरा, हालांकि वो भी अल्लाह का दीन है, और ईसाइत को भी जो भी वो भी अल्लाह का दीन है। एक ये अब तरतीब में पहले किसको लेना है, वो दोनों अजनबियों को ले लिया, अपने दीन को बाद में ले लिया, जो उस कौम का अपने जिसके साथ ताल्लुक है उसको बाद में ले लिया, और बाकियों का जिक्र करके फिर उधर चले गए। एक ये बात है। दूसरा बात ये होती है कि जो अंबिया हैं उसमें तादाद किसकी बड़ी है, मसलन ईसाइयों को देख लीजिए, ईसाइयों की तादाद ज़्यादा है, अरब में भी ज़्यादा थी, इस वक्त भी ज़्यादा है, तो इस ये भी अहमियत हो सकती है। और मक्का में चूँकि एक तरफ यमन के ईसाई हैं और दूसरी तरफ यहूदी हैं, तो उनके बीच में बात चल रही है दोनों के दरमियान में, तो किस कौम ने क्या अहमियत इख्तियार करनी है उसके लिहाज से बात भी हो सकती है। तो ये इस तरह से होता है। और जदीद जो करीब ज़माने में बात हुई होती है वहाँ से बात शुरू कर दी जाती है। मिसाल के तौर पर हमें कश्मीर का वाक़या करीब है, फ़लस्तीन का दूर है, हम पहले कश्मीर से बात करेंगे फिर हम फ़लस्तीन में चले जाएंगे, तो फिर हम कहेंगे कि इस तरह के हादसा उम्मत इस्लामिया के साथ होते आ रहे हैं, होते रहेंगे जब तक कि हम मुत्तहिद ना हो जाए। तो अब आप मुझसे पूछें कि मैंने कश्मीर का जिक्र पहले क्यों किया, फ़लस्तीन का क्यों नहीं किया, क्योंकि तारीखी एतबार से फ़लस्तीन का पहले होना चाहिए, लेकिन मैं अपने मुखातब के लिहाज से पहले कश्मीर का कर रहा हूँ। तो लगता यह है मुझे कि यहूद के मुकाबले में ईसाई ज़्यादा कुरान की तरफ दिलचस्पी ले रहे थे, ज़्यादा करीब थे, और ये आपको मालूम है तारीखी तौर पर कि यहूद तो आखिर तक ईमान नहीं लाए, चंद 10-15 लोग मुसलमान हुए, लेकिन ईसाई सारे के सारे मुसलमान हुए जितने भी अरब में रहते थे। तो ये इस बात का इम्कान होता है कि अपने मुखातब के लिहाज से हम तरतीब में पहले उस बात को अहमियत दे देते हैं जो ज़्यादा करीब सामने है, जो ऐसा ऑडियंस जो हमारी बात तवज्जो से सुन रहा है उसको अहमियत देने के लिए हम जिक्र कर देते हैं। तो ये दूसरी बात है, लेकिन मैं इस पर अभी पूरी तरह मुतमिन नहीं हूँ क्योंकि ये मक्की सूरा है,
تو اگر اس میں ایسا امکان ہے تو یہ بھی ایک ترتیب کی وجہ ہو سکتی ہے. میں اس کو زبان اپنے جو میرا ٹیسٹ ہے قرآن پڑھنے کا اس کی وجہ سے میں اس کو زبان ہی کی ترتیب میں رکھ رہا ہوں. اس کے آہنگ کا تقاضا ہے کہ زبان جملہ خوبصورت بنتا ہے, جملے میں معنی کوئی خرابی پیدا نہیں ہوتی. لیکن ایک یہ وجہ ہو سکتی ہے کہ پہلے قریبی اجنبی دین کے قریبی لوگوں کو, پھر اجنبی دین کے ذرا دور لوگوں کو, اور پھر اپنی بات تو جب آگے مکمل کرنی ہی تھی اس لیے وہ آگے. تو یہ ترتیب بھی ہو سکتی ہے. جو اگر آپ کا اس پر اطمینان نہیں ہوا تو اس پر غور کرتی رہیے. تو سر آپ یہ کہہ رہے ہیں اف آئی انڈرسٹینڈ کریکٹلی کہ پوئٹیکلی یا لٹریری طور پہ وہ اچھا ساؤنڈ کرتا ہے تو اس لیے لیا ہے. جا اللہ تعالیٰ ساؤنڈ اس وقت پرواہ نہیں کرتے جب معنی چینج ہو رہے ہیں, معنی خراب ہو رہے ہیں تو ساؤنڈ کی پرواہ نہیں کرتے. لیکن اوکے بٹ آئی تھنک سر آئی انڈرسٹینڈ اینڈ پروبیبلی واٹ یو آر سیئنگ از رائٹ, بٹ اف آئی سورٹ آف سے کہ اوکے آئی لائک ٹو تھنک اباؤٹ دس کہ یہ شاید اور بھی اللہ کا کوئی مقصد ہو جو ہمارے کوئی اور ظاہر کرے, تو دیٹ از دیٹ کریکٹ؟ جی بالکل. اس میں کوئی میں کوئی اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے, میں صرف یہ رہنمائی کر رہا ہوں کہ یہ دو امکانات میرے ذہن میں ہیں اور میں نے اپنی بتا دی. لیکن ہو سکتا ہے ابھی آپ غور کر رہے ہو تو آپ کے ذہن میں ایسا سلوشن آ جائے کہ آپ مجھے بتائیں تو میں ابھی آپ کو سلوٹ کروں کہ کیا بات ہے, بہت اچھا سلوشن آپ نے بتایا. تو ہمارے پاس کامل علم تو ہوتا نہیں ہے, ہم تو صرف اس علم جو ہم نے اساتذہ سے, پرانی کتابوں سے یا خود غور و خوض سے کیا ہوتا ہے اس پر کھڑے ہوتے ہیں. اور بعض اوقات حضرت عمر جیسے آدمی کو ایک بڑھیا روک لیتی ہے کہ تم کون ہوتے ہو کتاب اللہ میں تبدیلی کرنے والے, تو وہ تو ایسا ہی ہے. تو آپ صاحب علم ہیں آپ سارے لوگ, تو جو آپ جتنے آپ کے ذہن میں باتیں ہیں ضرور بتایا کیجیے, اس سے ہمارے علم میں اضافہ ہوتا ہے. تو جب اس مسئلے پہ میں بیٹھ گیا ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میرے پاس کامل علم ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اس خیال سے بھی بچا کے رکھے کیونکہ یہ سارے راستے بند کر دیتا ہے. ہم طالب علم ہیں اور ہر روز غور کرتے رہتے ہیں. دو وجہ میں نے بتا دی ہیں, تیسری وجہ ہو سکتا ہے آپ ایسی تلاش کریں کہ ساری سورہ ہی معنی بدل کے ایک شاندار چیز کے طور پہ, یعنی ایک شاندار پہلو اور سامنے آ جائے. تو یہ امکان ہوتا ہے, اس میں کبھی ہم ایک جگہ پہ رک نہیں سکتے اس میں. جی آئی انڈرسٹینڈ, شکریہ ساجد صاحب, تھینک یو. اللہ خیر کرے آپ کو, خوش رکھے. جی طلعت صاحب اب آپ کی باری آ گئی ہے. جی جی سر, مجھے اس وقت آیت تو یاد نہیں ہے کہ کس صورت میں تھی, لیکن یہ اس سے کنیکٹڈ ہے, وہی کہ وہ باہر سے ہم چادر پہنے خواتین, رائٹ؟ تو وہ اس پہ کہا رامدی صاحب نے کہا تھا کہ یہ اس وقت کے لیے تھا کیونکہ جو شریر لوگ تھے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ماں تھی ان کو, جو وائفز تھیں وہ ان کو تنگ کرتے تھے. تو اب کیونکہ وہ مسئلہ نہیں رہا, وہ وجہ نہیں رہی, تو لہٰذا اب وہ چادر کو اس طرح سے اوپر سے اپنے باقی کپڑوں کے اوپر پہننا, تو وہ اب وہ نہیں رہا اپلیکیبل. ڈو آئی انڈرسٹینڈ کریکٹلی؟ جی جی بالکل, ایسے وہ یہی کہتے ہیں. رائٹ, اچھا رائٹ. لیکن قرآن مجید کی ایک آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو عورتیں وہ اس ایج میں آ گئی ہیں کہ اب وہ ان کو بچے نہیں ہو سکتے, یعنی بوڑھی ہو گئی ہیں, تو وہ اپنی اگر باہر کی چادر اتار کے رکھ دیں تو کوئی حرج نہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ پھر چادر تو پہننا ہے. یہ بات پلیز مجھے آپ ذرا وضاحت کر دیجیے اس چیز کی. جی دیکھیے, دو صورتیں الگ الگ ہیں, سورہ احزاب اور سورہ نور. سورہ احزاب میں جو چادر لینے کا حکم ہے باہر نکلتے ہوئے وہ اور ہے, اور جو نور میں حکم ہے چادر لینے کا وہ اور ہے. دونوں کا مقصد الگ الگ ہے. سورہ نور میں سورہ پہلے احزاب کی بات کر لیتے ہیں, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات اور اس زمانے کے صحابہ کی جو اکابر صحابہ تھے جن کو سکینڈلائز کیا جا رہا تھا, ان کی ازواج مطہرات کے ساتھ تھی. ان کو یہ کہا گیا تھا کہ جب آپ باہر نکلیں تو چادر لے لیں تاکہ آپ پہچانی جائیں کہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کی ہیں اور آپ ابو بکر و عمر کے خاندان کی ہیں. ٹھیک ہے, یہ حکم تھا سورہ احزاب میں, یہ انہی کے ساتھ ختم ہو گیا. ٹھیک, سورہ نور میں جو حکم ہے وہ یہ ہے کہ تم نے جو زینت کر رکھی ہو خواتین کو, وہ جو زینت کر رکھی ہے اس تم نے چھپانا ہے. اس کو چھپانے کے لیے کیا طریقہ اختیار کریں گے؟ برقع پہنا جا سکتا ہے, چادر لی جا سکتی ہے, یا زینت ہی کیے بغیر باہر جایا جائے گا. اگر آپ زینت کیے بغیر باہر جا رہی ہیں تو بس پھر آپ نے اپنے سینے پہ بکل مارنی ہے اور بس چلے جانا ہے. ٹھیک ہے,
लेकिन अगर आपने मेकअप वगैरह कर रखा है, कपड़े ऐसे भड़कीले पहन रखे हैं, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ना महरम मर्दों के सामने जाते हुए उसको ढांप लें, अपने मर्दों में और अपनी औरतों में आकर उसको उतार लें, बस इतना कहा है अल्लाह ताला। तो वो चादर है जो बुढ़ापे में जाकर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर तुम मुतबर्रजात बेजीनत नहीं हो तो बुढ़ापे में उस चादर को लेने की जरूरत नहीं है। मुतबर्रजात बेजीनत का मतलब है कि अगर एक बूढ़ी औरत भी अपने मेकअप के इजहार के लिए चादर उतारेगी तो गुनाह हो जाएगा। ओके okay. ये है। ठीक है सर, बात समझ में आ गई। क्योंकि देखिए यंग जो औरत है, खास उसने मेकअप किया हो या ना हो, तो शी इज मोर अट्रैक्टिव देन अ वुमेन जिसके अब बाल सफेद हो रहे हैं और उसकी स्किन पे रिंकल्स हैं। सो इज इट रिकमेंडेड दैट, यानी कि ये बेहतर है औरत के लिए कि वो ढांक ही के रखे अपने आप को रिगार्डलेस ऑफ द फैक्ट के, जी क्योंकि बाज अब हम अपने बारे में ये नहीं फैसला कर सकते और दूसरे के दिमाग को तो आप कंट्रोल नहीं कर सकते हाँ, कि लेकिन दूसरे के दिमाग के हम गुनाहगार भी नहीं है। हम गुनाहगार भी नहीं हाँ, है। सही बात है। ओके असल चीज ये है कि अगर कोई खातून समझती है कि वो कवर कवर करके जाए तो उसका अपना हाँ होगा। एक है शरीयत क्या कहती है, शरीयत ने जो अच्छा ठीक है है कि आप अपना निगाहें नीची रखें, आप लिबास ऐसा पहने जो आपका सातिर हो, और सही अपनी ऐसी हरकतें ना करें जिससे दूसरे मर्दों को या मर्द औरतों को अट्रैक्ट करें, ये अल्लाह तआला ने मना कर दिया। और फिर ये कहा कि अगर मेकअप कर रखा है, जीनत इख्तियार कर रखी है, तो उसको नामहरम मर्दों से छुपाएं और उन मर्दों के सामने जाहिर कर सकती हैं जिनकी लिस्ट अल्लाह ताला ने दे दी। और ठीक है ऐसी औरतों से भी छुपाने का कहा गया है जो जाकर महल्ले महल्ले में आपकी बातें करती फिरती हैं, उनसे भी छुपाने का। हाँ राइट, बिकॉज सही समझ में आ गई ये बात। सो एक एक जस्ट वन मोर पॉइंट कि अब तो औरतें इसलिए छेड़ी जा रही हैं क्योंकि उन्होंने हिजाब पहना हुआ है, यानी नौकरी पे या जॉब के ऊपर, और ये इसलिए कि आप मुसलमान हैं एंड इट्स ऑब्वियस दैट यू आर मुस्लिम, सो नॉट जस्ट बिकॉज कि आपने, नहीं ये तो बिल्कुल क्लियर है ना, मर्द लोग नहीं पहचाने जाते बाहर कि वो मुसलमान है या नहीं है, तो लेकिन औरतें जो अपना कवर करती हैं वो क्लियरली पहचानी जा सकती हैं और उनको डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है जी इस बिल्कुल बुनियाद पे। तो अगर कोई इन कंडीशन से गुजर रहा है तो एक जिंदगी गुजारनी मुश्किल हो जाती है, रोज बाहर आना जाना है, लोगों के साथ काम सही करना है, तो अगर इस वजह से वो ना पहने कि आई के नॉट लिव विद दिस द वे आई बीन ट्रीटेड, आई के नॉट फंक्शन, तो हाउ, तो हम उसको क्या लेंगे कि इट्स इज शी अलाउड टू डू दैट। जी बिल्कुल, असल में वो सूरह नूर के अहकाम पे अमल करे, बाकी उसको कोई जरूरत नहीं है। हाँ कि सिंगार वगैरह नहीं किया हुआ है, ठीक है हाँ सिंपल जिंदगी गुजार रहे हैं तो आप सूरह नूर के अहकाम जो चारों हैं उसमें उस्ताद जी ने अल इस्लाम जो किताब है उसमें उसको बिल्कुल ब्रीफली दो दो जुमलों में बयान कर दिया है। ठीक है तो उसमें आप क्लियर तौर पर बता सकते हैं कि अल्लाह ने चार बातें कौन सी कही हैं औरतों को। तो अगर आपने मेकअप नहीं किया हुआ, सिंपल तरीके से दफ्तर जा रही हैं आ रही हैं, तो सर पे स्कार्फ बांधने जी की जरूरत नहीं है, मुंह चेहरा ढांपने की जरूरत नहीं है जी बस। और कोई गौन सा ऐसा जो उन्हीं के मुआशरे का हो, जो सीने पे चादर लेने का अल्लाह ने कहा है वो कौन सा पहन लें, तो इंशाल्लाह या बस जी बिल्कुल जो सही उनके बात है सर। सोसाइटी का कोई पार्ट हो, जरूरी तो नहीं कोई दुपट्टा, तो अल्लाह ताला ने कहा है कि वो ढांप के रखे, नहीं नहीं अब ढांप बिल्कुल, आप के जैकेट कैसे भी जैकेट पहन सकते हैं, पहन बिल्कुल रहे हैं यू कैन जी वेयर अ जैकेट टू, या दैट्स राइट या जिस बस मैं इसकी वजाहत चाह रही थी इस चीज की के बाद मुझे ना आपके साथ, आप ज्यादा इल्म रखते हैं और इसका, तो आई जस्ट वांटेड टू नो कि हाउ डू यू, इज इट्स ओके टू टू अडॉप्ट ए अटायर व्हिच इज स्टिल इस्लामिक एंड एट द सेम टाइम यू कैन फंक्शन कंफर्टेबली विदाउट बीइंग डिस्क्रिमिनेटेड। जी बिल्कुल, मेरा ख्याल है इसमें जी मैंने तो यहाँ पे जी उलमा का एक ग्रुप आया था अफगानिस्तान से, तो उन्होंने यहाँ बातचीत हुई तो मैंने उनसे कहा कि भी आप लोग ऐसा कपड़े का डिजाइन करें, मदरसे में अगर कोई कॉलर पहन कर चला जाए तो वो मदरसे से जी निकाल देते हैं उसको, कफ जो होती है ये उफ बटन वाली उसको अस्तग़फ़िरुल्लाह। निकाल देते हैं। तो मैंने कहा फिर आप ऐसा ओहो ड्रेस कोड बनाएं अपना और नया ड्रेस या डिजाइन करें जिसमें आप जी यद भी बच जाए और लोगों का जिंदगी भी आसानी हो जी आई जाए। या तो फिर पुराना थिंक जी बुरका तो अब छोड़ना पड़ेगा उस उन मुआशरे, जी हमारे मुआशरे में ठीक अभी चल रहा है अल्लाह का शुक्र है, लेकिन उन मुआशरे जी में आपको छोड़ना पड़ेगा और वहां के जो ड्रेसेस हैं उसमें से आप चुने और वो जो आपकी जी सहूलत पैदा कर दें बेहतरीन है, कोई मसला नहीं है। जी अल्हम्दुलिल्लाह सर, बात समझ में आ गई, जजाक अल्लाह खैर तो सबको खुदा हाफिज़ जी, अल्लाह ताला सब लोगों को खुश रखे, तो इंशाल्लाह बहुत शुक्रिया सर।
اللہ حافظ.